So viewers, good evening and a warm welcome to everyone at Career Pathshala, a very special edition, late evening edition. And we are today with the topic of hiring patterns in COVID times. Soon, we have with us Jasmeet Singh Sethi, Assistant Vice President, Aspiring Minds, one of the most experienced and one of the most, he has spent most of his time with Aspiring Minds and has been one of the founding employees, and quite a journey he has seen of changing assessment patterns. So we thought of doing a late evening session so that students get relaxed with the day's work and a lot of preparations for campus placement is going around. So at any point of time when campus placement is happening, we all look at our aptitude test and our the first level of screening. And Aspiring Mind is the leader into the assessments platform. And so we thought of having a very candid, open discussions. Jasmeet is a person who is going to take all your queries. So setting this context, I wholeheartedly welcome and thank Jasmeet for taking out his time. It's such a late evening hours. I think he just reached home 5 minutes back, could not have his dinner and a cup of tea. And it is the commitment he always has for the youth of this country. And I know this gentleman for more than a decade, and the type of energy he carries, I have been seeing him. I don't feel it's late 9:30 in the evening. So welcome, Jasmeet, a good friend, a well-wisher of a lot of youth, and an icon of trust and face of Aspiring Mind to most of the colleges across the country and even abroad, from IITs to all professional colleges. I really thank you for joining in and making it to the show. This is a very important show in terms of knowing how the hiring patterns will be changing, how this online test will be all about, and a very important one. So welcome, Jasmeet, to Career Pathshala. My pleasure, Anuji. Thanks a lot for welcoming me. I think this is one good platform for you and Aspiring Minds to showcase what we've been doing all these years. And certainly, you know, with my experience, if youth can actually leverage it, you know, I'll be more than happy. Having said that, I mean, you rightly said, I mean, you know, during these COVID times, I believe, you know, this is, you know, the time that we basically wake up and, you know, try to basically, you know, work till, you know, late duration. I mean, probably we are working till 2 a.m., 3 a.m. So, yeah, so, you know, I'm not guilty of basically coming down late evening. And I think it's a quite a melody time, you know, for everyone. I think, as you rightly said, students, you know, must be really very tired, and now they should have a real, you know, luxury time, you know, in hearing us. I'll try to make sure that, you know, I'm able to even answer the queries, if any, of any of the candidates or any of the youth from anywhere of the world, you know, I'll be more than happy to do that. Definitely, I mean, so, and thanks to Career Pathshala, CII, for giving this particular platform. Yeah. No, we really thank you. And there will be a very important announcement which I wanted Jasmeet to come and make. So, sure. The type of support Aspiring Mind is given to the youth in this pandemic. He's going to announce it at the end. I don't want to tell it. I don't want to steal his moment of happiness to share with you. So be connected. Right. And there is definitely going to be a very important announcement today in terms of Career Pathshala. Sure. So welcome again, all the viewers. I really thank, and I am seeing there are hundreds of viewers watching you, writing comments. And this is phenomenal. We just thought of putting this notice just 2 hours back, and in just 2 hours, see the power of internet and power of IT and the youth. Definitely. So the youth of this country is phenomenal. Aapko dekh ke we also get inspired. And I believe this late evening time is the best for youth. Abhi koi disturb nahi karega. I think it is best for the youth and best for us. So yeah, no doubt. So we will take some questions. Avanish Rao, don't just we'll take all questions. Just we let the context set. So Jasmeet, coming to the context of knowing more about your journey and also journey of Aspiring Minds, how you have been, your personal journey also, and then your journey with Aspiring Minds. So, sure.
In terms of qualification and education, I'm a technical graduate. Did my master's in computers 13 years back from one of the institutions in Delhi under the affiliation of IP University. So post that, I joined Aspiring Minds, and Aspiring Minds happened to be my first organization. And, I basically am probably one of the first employees for Aspiring Minds and joined them back in year 2007. Since then, till date with them, probably I've never thought of leaving this particular organization for obviously variety of reason. One is that obviously, when you are enjoying the organization, when you're enjoying the work culture, when you can see that the organization is really very, very progressive, they're keeping abreast with, the challenges which are there with the social community of ours, and then they try to bring the solutions, for the community as a whole. I think this is the major reason that where I see that Aspiring Minds, is definitely helping the youth, helping the community in terms of institutions, corporations, government. I would say that Aspiring Minds is keeping the pace up with this pandemic as well. Certainly we'll talk about the solutions that we have in is for the youth as a whole. So my experience has been, in and out throughout with the institutions across India, traveled extensively to all the corners of the, nation. North, south, east, west, central, you talk about it, and I've been there. So definitely it has been a great experience into, let's say, the marketing or into sales or operations or, HR, into different roles off and on. So there is nothing which is very static. It's a very dynamic role. And definitely, yes, I think my experience probably, can be used as one of the testimonies, I would say, for the students, those who are into technical, and they say that, they don't want to get into technical, So, they want to get into marketing or a sales or a BD or a business analytics, and technology is not their cup of tea. So I think, yes, move along with your passion is, I think, the one-liner statement that I want to give. Pursue, as far as your passion is concerned. I think that's one-liner statement, from my side. And your assessment journey of Aspiring Minds from pen, paper okay. to online. Yeah. And you Very guys good. Came up with the first model of adaptive analytical yeah. Test journey. I've been a witness. Yeah. I've been personally yeah. a person who, not allowing Aspiring yeah. Mind in my campus Definitely. At any yeah. point of time. So yeah. so there's not. And today I'm inviting you to my show. So. Sure. So how sure. Quite a journey Aspiring Mind has made. Yeah. तो ये assessment पहले जो होते थे मुझे याद है campus की journey में कि there used to be a big auto with 4-5 suitcase of question papers, answer sheet, bundles, yes. and then at yes. the end we used to do a very big fire of burning the papers and ensuring that कुछ भी उड़ के नहीं जाए. I think yes, I remember my own graduation time, for one of the top most organization, one of the top 5 IT companies, I myself gave a test through one of the vendors, which was pen and paper model. So we used to shade A, B, and C, and D, and probably, we used to think that fine, we hope, we used to hope that, our answer sheets will be checked, and they won't be left anywhere left and right. So all of, the candidates across the nation probably have this, question. Whether our question sheets are checked or not, and we used to trouble our placement officer that we would love to see our, answer sheet. So this was in year 2007 and 6, when this particular era was there. And then came Aspiring Minds, with a model, so-called an adaptive technology, where the, research-based assessments were designed, scientific tools were there, statistically enabled, measurements were done, and highly sophisticated AI and machine learning probably enabled, these particular assessments. And one of the flagship tests that everyone knows about it is MCAT. So it's a very interesting technology, it's an adaptive platform. So you answer it right and the difficulty level goes up, and you answer it wrong and the difficulty level goes down. So this primarily happens with GRE, GMAT and SAT. So interesting journey. I think everything became automated. And now if I see again, there's a change. Not only from being automated, it's like all virtually automated now, right? So I think everything is highly automated, but now we are saying, we automated, it's virtually automated, So there are interesting tools, we are there, which are in the kitty of Aspiring Minds to offer to the nation as a whole, to the corporates.
And I'm very sure that the students will be really, very excited to hear about them. Definitely we'll talk about it. But yes, things are, because of the technology getting more students, sorry to cut, in the interest of students, aap kuch Hindi mein bhi bolenge to it will be a late evening, so sure. let them relaxed. So it becomes something very serious. So sorry, so just interrupting you in between of that. So as the test pattern from the traditional bubble shading to clicking and then going to the next, thoda adaptive test jo hota hai aspiring mind ka, which is very popular nowadays. Can you give some more light into it, sir? How this adaptive test works? Because students come out and say, ki, sir, I had 15 questions, I did very well. So some other says, ki, I only got 12 questions. So the adaptiveness, how it is and how it works. Helps. So yes, please. So basically, adaptive technology, jo hai, iske andar aapke set of questions hote hain. As usual, हमें पता है कि English, logical, quant और बहुत सारे modules हमें दिए जाते हैं and in every particular module एक set number of questions होते हैं जो 20, 25, 15 depending upon the module to module depend करता है. इसके अंदर जब आप एक question को answer करते हैं and अगर आपने वो answer सही कर दिया तो जो next question होता है उसका जो difficulty level है वो बढ़ जाता है, लेकिन वो बढ़ता है in comparison to the previous question. वो out of all सबसे difficult नहीं हो पाता, but वो पिछले वाले question से difficult हो जाता है. इसी तरीके से जैसे जैसे आप सही आंसर करते चले जाएंगे वैसे वैसे वो डिफिकल्टी लेवल बढ़ता चला जाएगा, और जैसे जैसे डिफिकल्टी लेवल बढ़ता है क्वेश्चन का उसी तरीके से उसके स्कोर की वेटेज बढ़ती चली जाती है. बिकॉज जो डिफिकल्ट क्वेश्चन होते हैं उनकी जो वेटेज होती है वो ज़्यादा होती है, और जो आसान क्वेश्चन होते हैं उनकी वेटेज होती है वो कम होती है. लेकिन ये भी एक इंटरेस्टिंग एक तरीका है कि ये वेटेज डिसाइड कौन करता है. तो ये कोई मनुष्य, कोई ह्यूमन बींग नहीं डिसाइड करता कि इसकी वेटेज क्या होनी चाहिए. इसकी वेटेज पूरी की पूरी स्टैटिस्टिकली इवैल्यूएट रहती है, और वो इस तरीके से रहती है कि एक क्वेश्चन है फॉर एग्जांपल www, एंड अनु जी को भी पता है कि वर्ल्ड वाइड वेब है, लेकिन जसमीत जी को नहीं पता कि ये वर्ल्ड वाइड वेब है. और ऐसे शायद नेशन में अगर एग्जाम्पल लिया जाए, अगर 100 लोग हैं तो अगर 70 को पता है तो 30 कहते हैं कि हमें नहीं पता या हम श्योर नहीं है. तो इन सब के रिस्पॉन्सेज लिए जाते हैं, और रिस्पॉन्सेज लेने के बाद वो एक जो टूल है, जो एक इंजीनियरिंग है, जो एक एल्गोरिथम है, वो ये डिसाइड करता है कि ये क्वेश्चन को हमें वेटेज क्या देनी है. क्या ये बहुत मुश्किल है, क्या ये बहुत आसान है, क्या ये मॉडरेट है. तो इसमें कोई भी ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं है, कोई भी बायसनेस नहीं है. क्वेश्चन भले ही हम प्रिपेयर करते हैं, क्वेश्चन भले ही ह्यूमन बींग्स प्रिपेयर करते हैं जो कि एक कॉरपोरेट इंडस्ट्री से क्यूरेटेड रहते हैं, बट जो स्कोरिंग है और जो पैटर्न है और जो इवैल्यूएशन है वो सारा का सारा स्टैटिस्टिकली ड्रिवन है, जो कि बहुत ही सोफिस्टिकेटेड और एल्गोरिथम बेस्ड है. और क्योंकि इसमें ML और AI इन्वॉल्व है तो सिस्टम स्मार्ट होता चला गया है डे बाय डे. इसको हो गए 13 साल, और इस हर टेस्ट को एक साल में अराउंड 9 लाख से 10 लाख इंजीनियर टेस्ट लेते हैं. तो अगर आप अंदाजा लगाएंगे तो पिछले 13 साल में ये टेस्ट दिन भर दिन स्मार्ट होता चला गया है, क्योंकि उसको बहुत सारे रिस्पॉन्सेज मिले हैं, और जितना ये स्मार्ट होगा उतना ये रोबस्ट हो जाएगा. तो इस तरीके से अडैप्टिव टेक्नोलॉजी इम्प्लीमेंटेड रहती है. और जब बच्चे लोग ये कहते हैं कि टेस्ट बहुत आसान हो गया, बहुत इजी था टेस्ट, इसका मतलब चांसेस ये हैं कि उसको बहुत सारे क्वेश्चन आसान मिले थे, क्योंकि उसने काफ़ी क्वेश्चंस गलत करे थे. तो हमें ये नहीं समझना चाहिए कि टेस्ट आसान था और हमारा स्कोर बहुत अच्छा आ जाएगा, क्योंकि उसका उल्टा भी हो सकता है. जबकि अच्छे स्कोर्स भी आते हैं, लेकिन मोर और लेस बच्चों को कभी कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए इसमें कि बहुत आसान टेस्ट था और मेरा स्कोर तो बहुत अच्छा आ जाएगा. इसमें कोई टॉपर नहीं होता. So what is one message? जैसे क्या होता है, and your test is like you have to attempt and then you go to the next question. So viewers, ये जो aspiring mind का test है is preferred by most of the bulk recruiter, premium product, IT core companies and everyone. तो most of the time कभी आप test देंगे, हो सकता है आपको aspiring mind का logo नहीं दिखे, क्योंकि because when they work for a corporate वो बोलते हैं हमारा logo लगाइए. जैसे I'm using a software in which YI का लोगो लगा है, बट दिस सॉफ्टवेयर इज अ परचेज सॉफ्टवेयर. सो सिमिलरली व्हेन यू विल बी अटेम्प्टिंग सच क्वेश्चंस व्हिच इज अडैप्टिव एंड वेरी क्यूरेटेड एंड AI ML बेस्ड, एक क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन वो है, तो आप समझ जाइए एस्पायरिंग माइंड का टेस्ट है. तो जसमीत जी, इसमें क्या होता है कि जैसे मैंने टेस्ट दिया एंड सडनली एक क्वेश्चन मुझे मेरे हिसाब से लग रहा है बहुत कठिन है, और हो सकता है वो इन जनरल एक एवरेज क्वेश्चन हो, और मुझे लगता है हाँ ये बहुत कठिन क्वेश्चन है, तो हो सकता है इस क्वेश्चन पे
5 मार्क्स का वेटेज है, मान लीजिए हर क्वेश्चन पे 2 मार्क्स का वेटेज है तो प्रॉब्ली इट्स अ डिफिकल्ट क्वेश्चन, सो इट्स अ 5 मार्क्स वेटेज, सो आई स्पेंड क्वाइट अमाउंट ऑफ टाइम, देन आई गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, तो वो मुझे आसान मिलता है, कठिन भी मिलता है, कभी कभी ऐसा भी होता है सही आंसर कर दो तो भी लेवल बढ़ जाता है कठिनाई का, गलत आंसर कर दो तो भी लेवल बढ़ जाता है, सो इट्स एज जस्मीत सेड्स विद द एडाप्टिव, इट दे आल्सो कैलकुलेट द रिस्पॉन्स कि अगर एक क्वेश्चन को करने में बेस्ट टाइम 4 सेकंड लगा, अगर किसी ने 4 सेकंड से पहले कर दिया, 10 सेकंड से पहले कर दिया, तो डेफिनेटली उसने कुछ ना कुछ मैल प्रैक्टिस की है, सो दैट टाइम सर एक इम्पोर्टेंट फैक्टर जो एक ऑनलाइन टेस्ट में रहता है वो रहता है टाइम मैनेजमेंट, आई थिंक जिसको आप भी आई थिंक पॉइंट आउट कर रहे हैं कि कोई भी ऑनलाइन टेस्ट जब होता है तो पूरा ट्रिक होता है प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक पे, HCF और LCM का एक सोल्यूशन आप भी निकाल सकते हैं, मैं भी निकाल सकता हूँ, लेकिन शायद आप उसको 2 सेकंड में कर देंगे और मेरे को 2 मिनट लगेंगे, तो जो टेक्निक जो आपकी थी जिससे आपने आंसर 2 सेकंड के अंदर निकाल दिया, आई थिंक वो टेक्निक जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज हर एक ऑनलाइन टेस्ट में चाहे वो हमारा हो चाहे वो किसी और का भी हो, क्योंकि कॉलेज के बच्चे ऑनलाइन भी बहुत प्रैक्टिस करते हैं ऑनलाइन टेस्ट को, और हर कॉलेज आप जैसे आपके कॉलेज में बड़ा ही प्रोग्रेसिवली मैंने आपका सिस्टम देखा है कि आप बहुत प्रैक्टिस करवाते हैं बच्चों को, तो इन पूरी प्रैक्टिस की एक इक्लिप्स में आई थिंक व्हाट इज वेरी इंपॉर्टेंट इज टाइम मैनेजमेंट, बिकॉज एक फैक्टर जो मैंने देखा है बच्चे के सक्सेस होने में वो टाइम फैक्टर का बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, तो क्या मैं एक क्वेश्चन को 1 मिनट के अंदर सॉल्व कर सकता हूँ, क्योंकि कई बार 20 क्वेश्चन दिए जाते हैं कुछ अराउंड 25 मिनट में करने के लिए, तो क्या मैं एक एवरेज मेंटेन कर सकता हूँ हर एक क्वेश्चन को आंसर करने के लिए, तो आई थिंक ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि क्या मैं अपने क्वेश्चन की स्पीड, आंसर की स्पीड, इवैल्यूएशन की स्पीड, उसकी प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक की स्पीड को मेंटेन करते हुए पूरा मॉड्यूल अटेम्प्ट कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, तो टाइम मैनेजमेंट आई थिंक मेरे लिए बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एक क्राइटेरिया रहेगा, एंड क्योंकि इसमें आप दोबारा वापस पीछे नहीं जा सकते हैं, तो आपने एक बार अगर आंसर कर दिया और आप अगले क्वेश्चन पे आ गए हैं तो आप ये नहीं बोल सकते कि अरे शेट मैंने गलती कर दी मेरे को पीछे जाना है, तो एक बार आपने आंसर कर दिया तो आपने कर दिया फिर आप आगे चले गए हैं, तो इसमें कोई गलती की चूक नहीं है, तो इसलिए बहुत जरूरी है कि आपका टाइम मैनेजमेंट भी सही हो, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक भी सही हो और एंड ऑफ द डे आप आंसर सही कर रहे हैं। सो जो एडाप्टिव टेस्ट है व्यूअर्स के सरल भाषा में कि दिस मे कम द फर्स्ट क्वेश्चन कैन बी ऑफ एनी टाइप, आपको लगता है आसान है, हो सकता है वो कठिन है, आपका अगर IQ अच्छा है, आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, हो सकता है वो आपको कठिन लग रहा है, वो एक एवरेज क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन के अलग वेटेज होते हैं, और ये हम सिर्फ एस्पायरिंग माइंड के टेस्ट की बात नहीं कर रहे हैं, सर ने बोला है कि कोई भी टेस्ट पैटर्न आए हमें टाइम मैनेजमेंट इज द की, आपको 60 मिनट्स में या 40 मिनट्स में डिपेंडिंग अपॉन योर असेसमेंट जो भी आप बैठ रहे हैं 40-60 मिनट्स में आपको कुछ 40-60 क्वेश्चंस 50 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने पड़ते हैं, कभी कभी 35 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट करने पड़ते हैं, बट अगर आप इट्स ऑल अबाउट हाउ मच यू प्रैक्टिस एंड रिड्यूस द टाइम सो दैट लाइक इंग्लिश है वर्ड है इसमें आप आंसर वही होगा 4 ऑप्शन से 4 में से एक आंसर होगा, आप कितना भी उसका सिनोनिम में कितना भी सोचोगे वो सिनोनिम चेंज नहीं होगा, इट इज जस्ट अ क्लिक, इट हार्डली टेक्स 2 सेकंड्स कि वो सिनोनिम बन रहा है तो बनेगा, नहीं तो तुक्का ही मारना है आपको, उसमें कुछ नहीं कर सकते कि आप उसको 10 मिनट सोचोगे इसका सिनोनिम क्या होगा, बिकॉज वो नहीं काम आएगा। हाँ मैथ्स में आप कुछ उसको प्लस माइनस करके कुछ टाइम लगा सकते हो, एंड व्हाट एट टाइम्स इट हैपेंस दैट यू स्पेंड लॉट ऑफ टाइम इन द इनिशियल क्वेश्चंस एंड देन व्हेन यू स्टार्ट स्कोरिंग गुड एंड देयर कैन बी मोर क्वेश्चंस सो यू मिस आउट ऑन लॉट ऑफ क्वेश्चंस सो यू हैव टू अंडरस्टैंड वंस यू सी अ क्वेश्चन एज पर माय एक्सपीरियंस ऑफ कि आप एक क्वेश्चन को देखिए हो सकता है या नहीं हो सकता है, हो सकता है मैं कर सकता हूँ तो उस पर टाइम लगाइए, नहीं तो जय श्री कृष्ण आगे बढ़िए। सो दैट एंड दैट इज नोन टू यू, सपोज आई हैव नॉट रेड परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन एंड सम क्वेश्चन हैज कम फॉर परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन, आई डोंट नो इवन द फॉर्मूला, सो देयर इज नो पॉइंट ऑफ पुटिंग माई टाइम इन टू इट एंड जस्ट वेस्टिंग, इट्स बेटर टू मार्क एनीथिंग एंड गो अहेड कि कुछ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ऑब्वियसली आपने उसको गलत किया होगा तो अगला क्वेश्चन परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन की जगह वो प्रॉफिट एंड लॉस से पूछ लेगा, अब आपने प्रॉफिट एंड लॉस भी नहीं पढ़ा है तो फिर उसमें जसमीत जी और मैं भी आपका कुछ नहीं कर सकते, सो इन दैट केस टाइम मैनेजमेंट इज इम्पॉर्टेंट, जो आपको बन रहा है उस पर टाइम दीजिए, अटेम्प्ट करिए, कठिन क्वेश्चन है अटेम्प्ट करिए, हो सकता है उसका 5 मार्क्स का आंसर आए, पहला क्वेश्चन आपसे नहीं बना आप पैनिक करते हो, बिकॉज आई हैव सीन पीपल दे सेड कि आंखों के आगे अंधेरा छा गया था, तो द नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा हो सकता है वो भी आपसे नहीं बने, उसके बाद ये वही फिलॉसफी
ये वही फिलोसफी है, जब हम अपने पढ़ाई में कुछ टॉपिक उठाते थे रिवीजन के लिए और हम वही रिवीजन करते थे जो आता था, और कभी भी वहां नहीं जाते जहाँ पे नहीं आता। तो हमेशा हमारा रिवीजन का जो पैटर्न रहा है हमेशा वही रहा है जो हमें आता था, क्योंकि वहीं पे हम सबसे ज्यादा कंफर्टेबल रहते हैं। तो आई थिंक ये सब फिलोसफी चेंज करनी पड़ेगी। आई थिंक पहले वो चीज उठानी पड़ेगी जहाँ पे हम की हमारी प्रैक्टिस ज्यादा नहीं है या हमारे को कॉन्फिडेंस नहीं है। और एक बार हमारी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी तो आई थिंक कोई भी ग्रे पैच या व्हाइट पैच नहीं रहेगा, एक कंप्लीट सिंगल स्टैटिक पैच रहेगा जहाँ पे हमें पता है कि हमें सब कुछ आता है। तो आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड आई थिंक टाइम प्रैक्टिस से आएगा सर। प्रैक्टिस करते जाएंगे बच्चे तो आई थिंक टाइम मैनेजमेंट अपने आप हो जाएगा। वेरी ट्रू। सो द मोर यू प्रैक्टिस यू बिकम मोर कॉन्फिडेंट एंड यू विल कम अक्रॉस कि ये क्वेश्चन किया हुआ है तो इसका मैं आंसर निकाल लूंगा, इस प्रकार से मैंने निकाला था, ये बन जाएगा। अगर ये क्वेश्चन बन रहा है तो फिर टाइम मत देखिए, टाइम लग भी रहा है तो कोई बात नहीं, आप लगाइए, ये हमारी एडवाइस है। और उस क्वेश्चन को सही सॉल्व करके आगे बढ़िए क्योंकि उसके मार्क्स आपको मिलेंगे। एंड बिल्कुल इंग्लिश वगैरह में आप थोड़ा सा जल्दी कर सकते हैं, सेक्शनल टाइमिंग्स भी होती है कई बार कि आपको ये सेक्शन 10 मिनट का करना है, ये सेक्शन उसमें करना है। तो इंग्लिश में जैसे कॉम्प्रिहेंशन विल टेक सम टाइम, रीड बिटवीन द लाइंस, टेक द क्वेश्चंस अगेन, कम एंड गो इट अहेड। थोड़ा सा कॉम्प्रिहेंशन बिकम्स अ चैलेंज जस्मीत, सो हाउ यू सर, वुड, व्हाट इज योर काफी सजेशन फॉर सर कॉम्प्रिहेंशन? एक तो जनरल प्रैक्टिस होती है कि स्टूडेंट्स को, फॉर एग्जाम्पल जैसे हमारे पेरेंट्स कहते थे कि बुक्स पढ़िए, न्यूज़पेपर्स पढ़िए, मैगजीन्स पढ़िए, अपने पढ़ने की आदत बढ़ाइए, सो दैट जब बच्चे पढ़ते हैं काफी ज्यादा लिटरेचर पढ़ते हैं, नॉवेल्स पढ़ते हैं या कॉमिक्स पढ़ते हैं, जो भी उनका इंटरेस्ट है सर, अराउंड कार्स एंड बाइक्स में इंटरेस्ट है तो उसके बारे पढ़िए, बट पढ़िए और डेली एक हैबिट में एक पढ़ने की हैबिट डाल दीजिए। तो एक तो वो हैबिट जब आ जाती है और हमारी जो रीडिंग की हैबिट होती है वो बहुत जल्दी जल्दी होना स्टार्ट हो जाती है, बिकॉज कॉम्प्रिहेंशन में अगेन हमने ये देखा है कि बच्चा पढ़ नहीं पाता पूरा पैसेज तरीके से और कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पाता फिर उसको, क्योंकि उसने पढ़ा ही नहीं है तो वो कॉम्प्रीहेंड कैसे करेगा। और ऑनलाइन में आजकल बहुत इंटरेस्टिंग टेक्निक्स आ गई हैं जिसके थ्रू आपको ये सिखाया जाता है कि आप कैसे 10 लाइन या 15 लाइन या 20 लाइन का पैसेज को फटाफट पढ़ सकते हैं। ऐसी भी टेक्निक्स हैं जहाँ पे आपको पूरा पैसेज पूरा नहीं पढ़ना पड़ता, आप उसका फटाफट बीच बीच में से क्रक्स निकाल लेते हैं और आप समझ जाते हैं कि ये पैसेज का फ्लो कहाँ जा रहा है। तो एक तो ये है कि अपनी एक ट्रेडिशनल हैबिट ऑफ रीडिंग को इम्प्रूव करना, एंड दूसरा ये है कि जो ऑनलाइन के माध्यम से हमारे पास काफी टेक्निक्स आ गई हैं कि किस तरीके से हम अपने पैसेज को जल्दी रीड कर सकते हैं, वो पैटर्न और वो टेक्निक को एडॉप्ट किया जाए विद द हेल्प ऑफ टेक्नोलॉजी। एंड आई थिंक ट्रेडिशनली हमें जितना हम पढ़ सकते हैं पढ़ना चाहिए। मैं बहुत पढ़ता हूँ डेली बेसिस पे, चाहे ऑब्वियसली मैं विकीपीडिया नहीं खोलता हूँ, बट द आइडिया कि मैं जो भी मेरे इंटरेस्ट के अराउंड है, चाहे वो कार्स हो, चाहे बाइक्स हो, चाहे वैक्सीन के अराउंड हो, चाहे सोशल कम्युनिटी हो या कोई किसी की एनजीओ के लेवल हो, तो बेसिकली एक पढ़ना की हैबिट है वो आपको डालनी चाहिए। एंड आई थिंक आज की डेट में स्टूडेंट्स जो हैं पढ़ते कम है, दे यूजली डोंट गो दैट। तो व्हाट्सएप और फेसबुक को थोड़ा छोड़ के आई थिंक बेटर रहेगा कि अगर हम आर्टिकल्स पढ़ना स्टार्ट करें और ऑनलाइन रीडिंग करना स्टार्ट करें। वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज स्पेशली फॉर व्यूअर्स हु हैव वेयर प्लेसमेंट्स हैव स्टार्टेड और दे आर जस्ट स्टार्टिंग प्लेसमेंट्स, कि बहुत सारी चीज़ें पढ़िए, वेरियस आर्टिकल्स वेरियस सब्जेक्ट्स को पढ़िए। आई यूजली फाइंड इन रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कि वो मिडिवियल हिस्ट्री को पूछ लेते हैं, रोमन पॉलिटिकल पूरा जो सिस्टम था उस पर पूछ लेते हैं जो आपने शायद सालों पहले पढ़ के छोड़ दिया होगा। माइक्रोबायोलॉजी में वो आई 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 रिमेम्बर वन ऑफ द वेरी प्रीमियम बल्क रिक्रूटर, दे आर इन टू माइक्रोबायोलॉजीज एंड दे आस्क ऑन जर्म्स एंड बैक्टीरिया एंड राइबोसोम्स, एंड दे आर टू टाइप्स ऑफ पैसेजेस, वन इज अ लॉन्ग पैसेज जिसको देख के पसीना निकल जाता है और एक छोटा सा पैसेज, तो आदमी कई बार धोखा खाता है, बोलता है बहुत लंबा है इसको तो छोड़ो, छोटे वाले को पकड़ते हैं। छोटा वाला सर पैसेज आजकल वो दिखने में छोटा होता है आजकल बट उसके क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि इसको पढ़ के आपने क्या समझा, और बड़े पैसेज में सर सीधे वो आजकल पूछते हैं ये क्या के है, आप ढूंढो और बता दो। एंड सर योर इंटरेस्टिंगली कमेंट आजकल ऑन के दिस? जो हाँ सर आजकल के जो इंटरेस्टिंगली असेसमेंट के जो पैटर्न्स हैं उसमें मैं यहाँ पे एक चीज बताना चाहूंगा कि टेक्नोलॉजी के लेवल पे अब आजकल ऑडियो पैसेजेस आने स्टार्ट हो गए हैं, ऑडियो कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस और वीडियो पैसेजेस। तो फॉर एग्जाम्पल आपको एक वीडियो दिखाई जाएगी और आपको पूरी वीडियो एज एन असेसमेंट देखनी है और उसके बाद आपको उसका इंटरप्रिटेशन डाल के ऑप्शन चूज करनी है। तो इसमें मैं ये कहूंगा कि इसमें जो अटेंशन टू डिटेल है, जो डिटेलिंग है, हो सकता है वीडियो में कुछ लेफ्ट में ऐसा हो या राइट में ऐसा हो और आप डायलॉग पे फोकस कर रहे हो सिर्फ, तो हो सकता है कि एनवायरमेंटली उसने कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जो आपने नहीं देखा।
तो आप कितना अटेंटिवली उसको देख रहे हैं और कितना आप सुन रहे हैं। तो आजकल ऑडियो वीडियो की हेल्प ली जा रही है। मैं ये कहूंगा कि ये पैसेजेस को पढ़ना आने वाले टाइम में और सिंप्लीफाई हो जाएगा, बट बच्चों का जो फोकस है वो इंक्रीज होना बहुत जरूरी है। और बच्चों का फोकस जो है इन नॉट ओनली इन रीडिंग, नॉट ओनली इन राइटिंग, बट इवन इन लिसनिंग एंड इवन इन वॉचिंग बहुत इंपॉर्टेंट है सर। वो सो इंग्लिश असेसमेंट का जो स्टैंडर्ड प्रैक्टिस इज फोर दैट यू शुड राइट इंग्लिश, यू शुड रीड इंग्लिश, यू शुड स्पीक इंग्लिश एंड यू शुड हियर इंग्लिश। आईएलटीएस के एग्जाम या ये स्टैंडर्ड एग्जाम यही कहते हैं। सो द असेसमेंट इज मूविंग टुवर्ड्स इट। एंड जो मैंने बात की, एक गर्ल हैज ऑल्सो कमेंटेड ऑन फ्रेंच हिस्ट्री, उसको आया था। तो आइडिया ये है कि जो चीज़ आप नहीं पढ़ते हैं उससे कुछ पूछा जाए तो आप कितनी जल्दी उसको समझ सकते हैं, कि आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड, आप किसी चीज़ को कितनी जल्दी ग्रास्प कर सकते हैं। Suppose something on cloth making पे उन्होंने दे दिया, so it is nothing that cloth making is going to help you in campus, but you have never probably read about cloth making. So the idea is very important. Comprehension आप जितना पढ़ेंगे ना तो right subject, आज आप history पढ़ दे तो कल geography उठाइए, कल animals के बारे में पढ़िए, आप space के बारे में पढ़िए, आप anything cloth के बारे में पढ़िए, कुछ criminal और या law के बारे में पढ़िए। इससे क्या होगा ना कि आपको अलग अलग चीजों के बारे में you can get all flavors so that anything comes new, because abhi main aapko agar attorney or law or patenting aur usme aise kuch kuch cheeze de denge to aap bolenge bhai ye kya pooch liya, ye to attorney aur pata nahi law pooch raha hai. So it is all because that is not known to you, it is something a surprise. And as iski preparation I think you should be very confident and attempting this comprehension passage. So we are sorry, I went more into comprehension. So basic अब इसकी बात हो ही रही है तो एक assessment pattern in general जो companies का होता है, जिसमें जो उसमें क्या क्या होता है, कौन कौन से sections होते हैं in general, मैं आपको किसी company का नहीं बोलूंगा disclose करने का। नहीं बिल्कुल सर, बिल्कुल generic ही रखेंगे सर। इसमें basically as everyone is aware कि एक aptitude करके एक assessment रहता है, which is English, फिर आता है logical और फिर आता है quantitative ability, और हर एक लेवल की इंपॉर्टेंस है, हर एक मॉड्यूल की अपनी एक इंपॉर्टेंस है डिपेंडिंग अपॉन द प्रोफाइल। जिस प्रोफाइल में क्लाइंट इंटरेक्शन ज्यादा है तो उसमें स्पोकन इंग्लिश की असेसमेंट की वैल्यू बहुत बन जाती है। जिसके अंदर अब क्योंकि वर्चुअल इन्वायरमेंट है तो हमें लिखना बहुत पड़ेगा, हमें ईमेलिंग बहुत करनी पड़ेगी, हमारा जितना भी इंटरेक्शन होगा वो सारा हमारा मेल्स और कन्वर्जेशन के थ्रू होगा, तो उसमें हमारी जो रिटन इंग्लिश है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो एज एन इंग्लिश मॉड्यूल लिखना बोलना सुनना और फोकस रहना, ये इंग्लिश के अराउंड है सब कुछ, और यहाँ पे हमारा बेसिकली इंटर इंटरवेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आता हमारा लॉजिकल, लॉजिकल जैसे आपने बोला प्रेजेंस ऑफ माइंड, ये वेल कनेक्टेड है उससे। अब मैं कंपनी से हमें बोलते हैं कि अगर लॉजिकली बच्चा स्मार्ट है, बाकी भले में सब में थोड़ा सा वीक है, कोई बात नहीं, इसको हायर कर लेते हैं, बिकॉज लॉजिकल एबिलिटी लिंक होती है ट्रेनेबिलिटी से। अगर मैं लॉजिकली अच्छा हूँ तो मैं जल्दी ट्रेन हो जाऊंगा, मैं जल्दी सीख लूंगा, मेरे में सीखने की क्षमता अच्छी है। सो आई थिंक विद दिस थिंग लॉजिकल एबिलिटी में काफी एम्फसाइज करते हैं कंपनीज। आपने देखा होगा कि लॉजिकल रीजनिंग के काफी वेटेज दी जाती है और बोलते हैं चलो इंग्लिश में कम स्कोर आ गया, क्वांट में कम स्कोर आ गया, लेकिन लॉजिकल में हम कॉम्पनसेट नहीं कर सकते हैं। क्वांटिटेटिव एबिलिटी उस तरीके से बड़ा इंपॉर्टेंट है जहाँ पे मैथमेटिकल कैलकुलेशन है। जहाँ आपने जैसे देखा होगा अगर कोई इंश्योरेंस का कोई प्रोडक्ट है तो उसमें हमें मैथमेटिक्स बहुत चाहिए, कोई कोडिंग की प्रोफाइल है उसके लिए मैथमेटिक्स स्ट्रांग होनी चाहिए। तो ये प्रोफाइल डिपेंडेंटली वेरी करती है कि किस तरीके से है, लेकिन हमारे को तीनों में एक ये हमें अपना पक्ष बनाना है कि हमें हर तीनों में एक पर्टिकुलर एक थ्रेशोल्ड मेंटेन करते हुए चलना है, कि अगर 900 में से स्कोर आ रहा है या 1000 में से स्कोर आ रहा है या 100 में से स्कोर आ रहा है तो मेरा 60% या 65% या 70% तो आना ही चाहिए हर एक मॉड्यूल के अंदर। इन तीनों मॉड्यूल्स के बाद कंपनीज दो तरीके से दो भागों में जो इंडिया में डिवाइड हो जाती है, एक होती है IT सर्विसेज और एक होती है IT प्रोडक्ट्स, या कोर कह लीजिए एक तरीके से। तो हमें भी पता है कि हमारा पूरा जो भारत देश है उसमें IT सर्विसेज की नौकरियां बहुत ज्यादा आती हैं, और चाहे वो आज की डेट में सर्विसेज हो चाहे प्रोडक्ट्स हो, हमें ये देखने को मिलता है कि कोडिंग की जो एक रिक्वायरमेंट है वो बहुत बढ़ गई है, और सारी कंपनीज ये बोलती हैं कि क्या बच्चे को कोड लिखना आता है। तो ये 2007 और 2008 की बात है जब कंपनियां कोड लिखवाती थी और बोलती थी कि कोड का आउटपुट आ गया तो बहुत अच्छी बात है, बट आज की डेट में कंपनीज ये कहती हैं सिर्फ कोड लिखना इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आपने 5000 लाइन का कोड लिख लिया तो आप ये मत समझिए कि आपको कोडिंग आती है, या आपने 10000 का कोड लिख लिया तो वो तो प्रैक्टिस है, बट क्या आप अपनी कोडिंग में एफिशिएंसी कैलकुलेट कर सकते हैं, क्या आपको ये पता है कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कैसे आती है,
तो ये बहुत जरूरी है जानना एक बच्चे के लिए कि क्या वो एफिशिएंटली कोड कर रहा है कि नहीं कर रहा, और अगर उसका लॉजिक सही है तो एस्पायरिंग माइंड्स के माध्यम से उसको एक स्कोर मिलता है जो कि उसको लॉजिकल उसका अगर राइट है तो उसको स्पेसिस पे स्कोर मिल जाता है भले ही उसका आउटपुट ना आए। तो ऐसे भी कोड्स होते हैं जो शायद आउटपुट नहीं आ रहा बिकॉज मैंने सिंटेक्स में गलती कर दी, शायद मैंने कॉमा नहीं लगाया या मैंने सेमी कॉलन नहीं लगाया, बट मेरा लॉजिक सही था। तो एस्पायरिंग माइंड्स एक ऐसी कंपनी है जो इस चीज में बिलीव करती है कि बच्चे को स्कोर देना चाहिए बट उसके लॉजिक पे देना चाहिए, उसके आउटपुट में नहीं देना चाहिए। आउटपुट तो बच्चा बाद में भी सीख लेता है। अब जिस तरीके से हम एडवांस जा रहे हैं, मैंने अंग्रेजी की बात करी, लॉजिकल की बात करी, गणित की, क्वांट की बात कर ली, एंड उसके बाद हमने प्रोग्रामिंग की बात करी। इसके बाद एक हमारा असेसमेंट का एक टूल और रहता है जिससे हम बच्चे की रिटेन इंग्लिश को इवैल्यूएट करते हैं, जिस प्रोडक्ट का नाम है राइटेक्स। तो ये दो तरह के से होता है, या तो बच्चे से आप पैसेज लिखवा लीजिए, और कंपनीज भी यही करती हैं कि पैसेज लिखवा लेती हैं, और आजकल एक नया ट्रेंड स्टार्ट हो गया बिकॉज कोविड के टाइम पे ये बट ऑब्वियस था तो जो मैं लग रहा था होगा वो है कि आप ईमेल लिखवा लीजिए, क्योंकि ईमेल के अंदर थोड़ी सी और ज्यादा सोफेस्टिकेशन चाहिए कि मैं कैसे डियर सर लिख रहा हूँ, मैं कहाँ पे थैंक यू लिख रहा हूँ, और क्या मेरी ईमेल बहुत लंबी है, क्योंकि कई बच्चे ईमेल ऐसे लिख देते हैं कि वो पैसेज ही बन जाता है। तो ईमेल शॉर्ट क्रिस्प टू द पॉइंट होनी चाहिए, और उसका जो सैलिटेशन है वो एकदम बैठना चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आजकल कंपनीज ने बोला है कि राइटेक्स का आप एक ईमेल वर्जन निकाल लीजिए, वो जो निकल चुका है, और ईमेल लिखवाइए बच्चे से। वेरी इंटरेस्टिंगली बच्चों के लिए सुन के बड़ा उनको मजा आएगा कि इसके बाद भी एक टेक्नोलॉजी निकल चुकी है जो अब हम कॉलेजेस में प्रपोज करेंगे, वो ये कि हम एक रियल टाइम इन्वायरमेंट देंगे बच्चे को और उसके अंदर ईमेल चल रही होंगी, और बच्चे को सारी ईमेल्स लेफ्ट में होंगी और राइट में उसको ड्राफ्ट करना है आंसर। अब वो कौन सी ईमेल को पहले पकड़ेगा, किसको वो प्रायोरिटी में रखेगा, किसको वो डीप्रायोरिटाइज करेगा, तो उसको हम बेसिकली सिचुएशनल असेसमेंट कहते हैं, एक सिमुलेशन कहते हैं। सिमुलेशन एनवायरनमेंट में वो चला जाता है जहाँ पे उसको एक रियल टाइम एनवायरनमेंट दिखता है और वो अपनी ईमेल्स को प्रायोरिटाइज करते हैं, ड्राफ्ट करता है। तो ये तीन स्टेप्स हो सकते हैं जो कंपनी कह सकती है कि आप लिखिए पैसेज को या ईमेल लिख दीजिए, या आप एक सिमुलेशन एनवायरनमेंट में आ जाइए और हमें आपका ईमेल का रिस्पांस देखना है कि आप किस तरीके से प्रायोरिटी करते हैं। बिकॉज हो सकता है कि मेरी ईमेल प्रायोरिटी में ना हो बट किसी और मैनेजर की ईमेल प्रायोरिटी में हो, और वो बच्चे को समझ नहीं आ रहा कि प्रायोरिटी को कैसे मार्क करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एक बच्चे के पॉइंट ऑफ व्यू से। जो नेक्स्ट लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी, एक और जो एस्पायरिंग माइंड ने डिवाइस करी है बिकॉज ऑफ कोविड नहीं कहूंगा बट कोविड से पहले ही थी, लेकिन कोविड के टाइम पे इसकी रिक्वायरमेंट बहुत बढ़ गई है, प्रोबेबली 25x बढ़ गई है। और वो ये है कि कंपनीज हमें ये पूछ रही थी कि क्या हम स्टूडेंट्स का इंटरव्यू टेक्नोलॉजी के थ्रू कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, हम कैंपस नहीं जा सकते हैं और हमें ऐसा यू नो प्लेटफॉर्म चाहिए कि हम 20 मिनट के अंदर हजारों इंटरव्यू कर दें और आपका सिस्टम भी ब्रेक ना हो, सर्वर भी ब्रेक ना हो, बैंडविड्थ भी ब्रेक ना हो, और बच्चों को भी प्रॉब्लम ना हो। तो वो टूल और वो टेक्नोलॉजी निकल चुकी है, उसका नाम है ऑटो व्यू, जो कि एक कॉर्पोरेट लैंग्वेज में जाना जाता है, और इंस्टीट्यूट्स के लिए मॉक इंटरव्यू, दोनों एक ही प्रोडक्ट्स हैं बट कॉर्पोरेट्स में ऑटो व्यू के नाम से जाना जाता है और कॉलेज के इंस्टीट्यूशनल के नाम से मॉक इंटरव्यू के नाम से जाना जाता है। इसके अंदर भी दो वर्जन है, क्या मशीन इंटरव्यू लेगी कि या ह्यूमन बीइंग इंटरव्यू लेगा। अब ये कंपनी के ऊपर डिपेंड करेगा कि उसने कंपनी डिपेंड करता है कि कंपनी बोल दे कि मशीन ले ले इंटरव्यू, और उसने क्वेश्चन को फीड कर दिया मशीन के लिए, और मशीन अपने आप 20-25 मिनट में पूछ लेगी, और पूछने के बाद बेसिकली एक इवेल्युएशन स्कोर दे देगी। लेकिन कई कंपनीज ये बोलती हैं कि हमें आपकी टेक्नोलॉजी यूज करनी है लेकिन क्वेश्चंस हमने पूछने हैं, तो उसमें एक ह्यूमन बीइंग होगा, एक फिजिकल प्रेजेंस होगी एक तरीके से, और आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उसमें चैट्स होगी, उसमें फिर सिमुलेशन होगा, उसमें व्हाइट बोर्ड होगा, और इंटरव्यूअर ये चाहेगा कि वो कॉम्प्लिकेट करे अपने क्वेश्चन को और वो क्वेश्चन पूछे। बट येस, देर इज वन थिंग फॉर वेरी श्योर, मशीन्स आर नॉट बायस। यूजली मेरे टाइम पे ऐसा होता था जब हम इंटरव्यू देके निकलते रहते थे तो हम कंप्लेंट करते थे प्लेसमेंट ऑफिसर से कि ये तो बायस है, ये तो इसको जानते होंगे, हमारा तो सबसे रात को इंटरव्यू हुआ, हमें तो 10 मिनट मिले, जो सुबह बैठा था उसको 1 घंटा मिला। तो ये हम ऐसी कंप्लेंट लेके पहुंच जाते थे प्लेसमेंट ऑफिसर के पास, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें पता था हमारा सिलेक्शन होना नहीं है, तो कंप्लेंट भी लेके चले जाते हैं। बट आई थिंक अब ये सब कुछ हट जाएगा क्योंकि अब कोई बायसनेस नहीं है, सब कुछ साइंटिफिकली इवेल्युएटेड है, सबको सेम टाइम मिलेगा, किसी के लिए सुबह, किसी के लिए रात, किसी के लिए शाम नहीं है, और ये बहुत रिलायबल है, ये बहुत स्केलेबल है। मैं 20 मिनट के अंदर हजारों क्या लाखों इंटरव्यू हम कर सकते हैं।
तो ये टेक्नोलॉजी के माध्यम से आई थिंक बच्चों को एक बहुत बेनिफिट पड़ेगा। इसमें आप कैसे दिखते हैं, कितने सुंदर हैं या कितने स्मार्ट है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने क्या पहना है, आप कैसे लग रहे हैं, आप कहाँ बैठे हैं, नहीं पता चलता। हाँ, आपका एक्सप्रेशन, आपका इमोशन, आपका बॉडी पोस्चर, आप कितना आगे झुक रहे हैं, कितना लेफ्ट जा रहे हैं, कितना राइट जा रहे हैं, कितना स्लाउच कर रहे हैं, ये सारा बहुत इवैल्यूएट रहता है, इवैल्यूएशन रहती है। और इंटरव्यूअर पूरा आपका 20 मिनट का इंटरव्यू दोबारा दे सकता है मशीन के माध्यम से, और इसमें इंटरव्यूअर खुद भी क्वेश्चन पूछ सकता है ऑन द फ्लाई। वो हमारी लाइब्रेरी यूज कर सकता है क्वेश्चन की, या अपनी उसकी खुद की लाइब्रेरी होगी तो वो उससे पूछ सकता है। तो ये कुछ ऐसे माध्यम से आज की डेट में इंटरव्यूज हो रहे हैं। और अभी हमने रिसेंटली एक टूल और रिलीज कर रहे हैं, जो आई थिंक 15 अगस्त को रिलीज हो जाएगा, जिसका नाम है स्मार्ट मीट। और ये इंस्टीट्यूट के लिए है, जिसमें आप GD कर सकते हैं, ग्रुप डिस्कशन। अब ये भी टेक्नोलॉजी के थ्रू इवैल्यूएशन हो सकती है। आप 7 लोग एक तरफ बैठे हैं और मैं इंटरव्यूअर और अनुज सर इवैल्यूएटर हैं, तो हम 10 लोग 7 बच्चों को, वो अपने घरों में बैठे हैं लेकिन 7 बच्चों को ऐसे लगेगा कि वो सब एक साथ बैठे हैं। और इसमें सब बच्चों का इवैल्यूएशन हो जाएगा, GD का स्कोर आ जाता है, हर बच्चे को मैं इंडिविजुअली स्कोर कर सकता हूँ। तो ये 1-to-many, many-to-1, many-to-many और 1-to-1 सब इंटरफेस में काम करता है। तो ये सारे माध्यम से सर पूरा रिक्रूटमेंट इंडस्ट्री रीशेप लेगा, एंड आई एम वेरी श्योर कि दिस इज गोइंग टू बेनिफिट फॉर द टू द कम्युनिटी एज अ होल। आपने बच्चों को बहुत डराया इतनी सारी बातें बता के, कि वो अगर कॉमा लगा रहे हैं या ऐसे भी झुक रहे हैं, ऐसे भी हो रहे हैं, वो भी आप लोग चेक करेंगे। तो ऐसे में तो मतलब द स्टूडेंट इज गोइंग टू बी वेरी मच पजल्ड आउट। सो द बट दिस इज द चेंज, दिस इज द एक्यूरेसी एंड दिस इज द टाइप ऑफ इन्वॉल्वमेंट IT इज मेकिंग इन इनटू असेसमेंट। सो दिस ऑल रिक्वायर्स लॉट ऑफ रिसर्च, लॉट ऑफ टेस्टिंग एंड कमिंग बैक डूइंग अगेन एंड अगेन। तो व्यूअर्स, इस बात को आप समझिए कि कोविड टाइम्स में आप जो भी कैंपस दे रहे हैं, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यू आर एट योर होम एंड योर ब्रदर कैन सिट इन फ्रंट ऑफ यू एंड यू कैन पुट अ मिरर एंड अ सेकेंड मिरर एंड देन कैन हैव क्वेश्चंस, बिकॉज वी गेट टेम्प्टेड। सो आई रिमेंबर आई थिंक लास्ट टू लास्ट ईयर व्हेन द फर्स्ट टाइम वन ऑफ द वेरी प्रेस्टिजियस IT कंपनी केम अप विद घर बैठो टेस्ट कराना। सो वी आर्ग्यूड कि बॉस, हम लोग ऑनलाइन टेस्ट में जब तक we become hard, जैसे जसमीत टोल्ड की just in 2005 I was handling placements, ऐसे बहुत लोग आते थे कंप्लेंट लेकर के। अब उनको आप कैसे भगाओगे अकेले रात में 2 बजे? तो यू हैव टू बी वेरी स्ट्रिक्ट एंड दैट इज हाउ प्लेसमेंट ऑफिसर्स बिकम स्ट्रिक्ट। सो एनी वेज एंड नाउ द थिंग इज दैट इफ यू कैन फील दैट अ पर्सन इज इवन जजिंग हाउ मच बॉडी पोस्चर यू आर डूइंग, सो दे डेफिनेटली हैव लॉट ऑफ टेक्नोलॉजीज एट द बैक, so you will be monitored and these companies are not just taking a mock test, these are assessments for getting a job. So the corporates which are employing companies like Aspiring Mind are doing a due diligence on all the possible aspects. Hum us pe aayenge, us pe detail mein baat karenge ki agar aap ghar baithe test dete hain, kai baar ek temptation aata hai ki bagal mein bhaiya ko baitha lunga, wo dekhte jayenge, wo batate jayenge, kya hai, kuch nahi hota bhaiya, tum hum dur se dekh lenge, तुम्हारे पीछे खड़े हो जाएंगे, तो वी विल टॉक ऑन दिस। बट ये कि बहुत अच्छा क्वेश्चन विनायक सोनी का आया है, और कई बार बच्चे राइटेक्स को लेके पूछते हैं कि सर ये हमारा कंटेंट पढ़ते हैं या मोस्टली ग्रामर पंचुएशन और सेंटेंस स्ट्रक्चर पे ही हमको कर देते हैं? एक बड़ी पॉपुलर वेबसाइट है ग्रामरली, तो उस पर जाके प्रैक्टिस करके बच्चों लोगों ने काफी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव किया, बिकॉज एज इंडियंस हम लोग बड़े जुगाड़ू होते हैं कि इंग्लिश इम्प्रूव कर लेंगे, एक बार कंपनी में चले तो जाए। तो इसमें अगर कोई बच्चा, अब तो कैंपस का दौर आ ही गया, वो वापस जाके अपनी इंग्लिश को बहुत सुधार सकता नहीं, तो इनका क्वेश्चन को आप टैक्टफुली कितना, मतलब आई नो यू कैन नॉट रिवील द फैक्ट्स, बट हाउ यू कैन यू रिस्पॉन्ड टू दिस, कंटेंट को कितना पढ़ते हैं और ग्रामर पंक्चुएशन का कितना इम्पोर्टेंस है? राइट राइट। सो बेसिकली सर, इसके अंदर जो राइटेक्स एक रिपोर्ट है, उसके अंदर ऑब्वियसली एक पैसेज लिखाया जाता है बच्चे से, जो आई थिंक सारे बच्चों को पता ही है। एंड मैं इसमें एक स्क्रीन शेयर करके एक एक चीज दिखाना चाहूंगा, अगर परमिटेड है तो। हाँ, यू कैन शेयर द स्क्रीन।
सर ये रिपोर्ट नजर आ रही है बच्चों को आपको? अब आएंगी। तो बेसिकली अगर बच्चे लोग देख सकते हैं तो इसमें ग्रामर का भी इवेल्यूएशन होता है, यूसेज का भी इवेल्यूएशन हो जाता है, मैकेनिक्स का जो हमारी स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं उसका भी इवेल्यूएशन हो जाता है, ओडी जो बच्चे बोलते हैं ओडी भी हो जाता है कि किस तरीके से एक ऐसे को ऑर्गेनाइज किया जाता है, कैसे उसके पार्ट्स को इम्प्रूव किया जाएगा, और जो स्टाइल है इसके अंदर उसका वर्ड यूसेज कैसा रहता है, कैसे हम पैटर्न से लिख रहे हैं, टेक्निक क्या है राइटिंग की, ये लिखा जाता है। मैकेनिक्स जैसे मैंने बताया आपको स्पेलिंग का, पंचुएशन का, कैपिटलाइजेशन का कैसे है, और ग्रामर सारे बच्चों को पता ही है कि मैं वर्ब्स यू नो सब वर्ब्स प्रोनाउंस कैसे कर रहा हूँ, और यूसेज लेवल पे भी बताया जाता है कि यू नो कोई मिसिंग वर्ड है या कोई डुप्लीकेसी है। अगर बच्चे लोग इस टेस्ट को लेते हैं तो ना ही उन्हें अपना पूरा पैसेज दिख जाता है कि उन्होंने क्या लिखा है, बट उनको और हम एक लेवल आगे ले जाते हैं और हम उनको बता देते हैं कि ग्रामर के अंदर क्या क्या अपने गलतियां कर दी हैं, यूसेज में क्या क्या गलती कर दी है, मैकेनिक्स में क्या क्या कर दी है, स्टाइल में क्या क्या कर दी है, और ऑर्गेनाइजेशन में आपने क्या क्या गलतियां कर दी हैं। तो बेसिकली सिर्फ एक ओवरव्यू नहीं आ रहा है बल्कि एक बड़ा ही इन डेप्थ व्यू बच्चे को आ जाता है कि वो उसका जो पूरा एक स्कोर आया है वो कहाँ कहाँ गलती करने से उसका स्कोर कम हो गया है, और लास्ट में जाके उसको एक रिपोर्ट का एक एरर रिपोर्ट मिल जाती है कि एक एरर हाईलाइट करते हुए उसको समझ आ भी देते हैं कि उसका बेसिकली रेमेडी क्या है, उसका सोल्यूशन क्या है, उसके लिए एडवाइस दी जाती है कि उसको करेक्ट कैसे करना है। तो ये एक एरर डिटेलिंग रिपोर्ट है, एरर्स भी बताए जाते हैं, स्कोर्स भी आता है, और उसका जो पैसेज है वो भी बताया जाता है, और इसी तरीके से बिल्कुल जो हमारा टेस्ट होता है वही हमारा ईमेल का भी होता है, और ईमेल में भी इस तरीके से बताया जाता है। तो बहुत ही डिटेल्ड रिपोर्ट है एंड मैं इसमें बताऊंगा कि सारी चीजें कवर हो जाती हैं एंड इट इज इम्पोर्टेंट कि ये बच्चे अगर उनको टेस्ट लेना है तो वो टेस्ट ले सकते हैं। एक और क्वेश्चन लेते हैं, गौरव ने बहुत पहले पूछा था सर हाउ प्लैगियरिज्म इन कोर्स इज चेक्ड इन एमकैट एग्जाम एज लॉट ऑफ स्टूडेंट्स आर गिविंग द टेस्ट बट दे आर नॉट मच डिफरेंट अप्रोच टू अ प्रॉब्लम। कई बार ये कहना सही है, ऐसा लगता है कि चीटिंग करी है, प्लैगियरिज्म है, बट अब एक नॉर्मल से सॉल्यूशन को आप कितनी बार अलग अलग वे में सॉल्व कर सकते हैं? बहुत सही सवाल है सर, बहुत अच्छा सवाल है सर। इसमें हमने ये बच्चों को समझना पड़ेगा कि जो एमकेट एज एन ऑर्गेनाइजेशन है वो अब 13 साल हो गए हैं, एक क्वेश्चन के लाखों जवाब आ चुके हैं, चाहे वो कोडिंग का क्वेश्चन हो या नॉन कोडिंग का कोई क्वेश्चन हो। तो जो ओपन एंडेड क्वेश्चन होते हैं, जो एस्पायरिंग माइंड्स के क्वेश्चन बैंक है बेसिकली, उसके हर एक क्वेश्चन के अराउंड एक बड़ा थ्रेशोल्ड ऑफ आंसर्स आ चुके हैं, और हमें ये इंश्योर करना पड़ता है कि एक मिनिमम थ्रेशोल्ड अचीव हो तभी प्लैगरिज्म चेक होता है, नहीं तो नहीं होता है। 2-3 आंसर्स पे नहीं हो सकता है, इसके लिए बहुत बड़ी रिसर्च और बहुत बड़ा डेटा बैंक लगता है जो आंसर्स का मिलता है। तो प्लैगरिज्म चेक किया जाता है, प्लैगरिज्म चेक कर भी सकते हैं, और काफी ऐसी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज हैं जो स्पेशली कोडिंग के लिए प्लैगरिज्म चेक करवाती हैं कि कितना बच्चों ने चीटिंग करा है, कितना कॉपीड है, और फिर हम प्लैगरिज्म चेक जो है वो हम एक यूनिवर्सिटी को या उनके जो प्लेसमेंट हेड्स हैं उनको दे सकते हैं कि इस तरीके से हमने प्लैगरिज्म चेक करा है और ये हमारी फाइंडिंग्स हैं। तो ये थोड़ा सा कॉन्फिडेंशियल डेटा होता है जो कि एक स्टेक होल्डर को दिया जाता है। सर ये एक क्वेश्चन लेना चाहूंगा, बच्चों में बड़ा कंफ्यूजन होता है कि बैक स्पेस मत दबाना जब राइट टेक्स्ट लिखो, अगर बैक स्पेस दबा दिया ना तो तुम्हारा वो काउंट होगा, शायद वो ये भी होगा कि आपने पहले कुछ लिखा फिर आप कुछ और सोच रहे हो, मल्टीपल अटेम्प्ट्स कर रहे हो, तो वो वही होगा ना कि लिख के अगर आप मिटाते हो तो थोड़ा सा कागज तो गंदा होता ही होगा ना। राइट राइट। तो सर इसमें बैक स्पेस का काउंट काउंट नहीं होता, बिकॉज बेसिकली एक एक जो एक पैसेज लिखना है उस पे एक वर्ड लिमिटेशन है जो हमने स्टार्टिंग में इंस्ट्रक्शन में दी जाती है कि 900 वर्ड है या 1200 वर्ड है, बच्चे को उसी वर्ड के अंदर लिखना पड़ता है। तो बैक स्पेस में इसका कोई कंसिडरेशन नहीं है, बच्चों को कोई टेंशन लेने की नीड नहीं है, बट हाँ उनको एक वर्ड लिमिट के अंदर लिखना पड़ता है, ऑब्वियसली उस वर्ड लिमिट के आगे वो जाता नहीं है, वो रुक जाता है। तो हमें ये बस इंश्योर करना है कि जो हम लिख रहे हैं वो वर्ड लिमिट के अंदर हो, और वो सारे जो पैरामीटर्स हैं जो मैं आपको बाद में दे सकता हूँ कि किस तरीके से स्टाइल, मैकेनिक्स, ग्रामर और उसके अंदर जो कंपोनेंट्स जो मैंने दिखाए थे वो भी हम आपको दे सकते हैं, और बच्चे शायद उन कंपोनेंट्स को देख के समझ सकते हैं कि इन कंपोनेंट्स का हमें ध्यान रखना है अगर हमें अच्छा स्कोर लेकर आना है तो। और राइटेक्स एक ऐसी चीज है जिसके अंदर एल्गोरिथम में डिफाइंड है कि कौन सा क्रिटिकल एरर है और कौन सा नॉन क्रिटिकल एरर है। तो हो सकता है कि मैंने बहुत सारी गलतियां करी बट वो सारी नॉन क्रिटिकल थी, तब भी मेरा स्कोर अच्छा आ सकता है, और हो सकता है कि मैंने बहुत कम गलतियां करी लेकिन वो जितनी करी वो सारी क्रिटिकल थी तो मेरा जो स्कोर है वो नीचे आ गया।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे को जानना कि क्रिटिकल है कि नॉन बच्चों क्रिटिकल को है। ये समझना चाहिए कि जिस तरह से हर सही आंसर के मार्क्स है तो हर गलत के भी डिफरेंट डिफरेंट वेटेजेस है। क्या मैं सही कह रहा हूँ सर? बिल्कुल हर गलती का भी डिफरेंट वेटेज है। बिल्कुल तो राइट एक्स में अगर बिल्कुल सर, आपने रोको मत जाने दो या रोको मत जाने दो तो पूरा चीज ही जी चेंज हो जाएगा। जी जी सर, सर आपके आप लेट नाइट आए, आपके डिनर का भी समय है, बट थोड़ा समय आपको और लेना चाहूंगा। कोई मैं दिक्कत थोड़ी सी बात करना चाहूंगा। अब चूंकि ऑनलाइन सब कुछ होना है, अभी तो फिर भी एक पॉसिबिलिटी होती थी कि कॉलेज में बच्चे टेस्ट देते थे, प्रॉक्टर होता था कुछ कॉलेजेस में, बड़ा सीरियसली, और इनफैक्ट सभी अच्छे एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस में प्रॉक्टर होते थे कि कोई इसकी बदले ना बैठ जाए, कोई वो ना करे। तो ऐसे समय में जब बच्चे घर से टेस्ट देंगे, तो मैं प्रॉक्टरिंग पे थोड़ी सी आपसे बात करना चाहूंगा, क्योंकि एक लूज एंड बच्चा थोड़ा सा इस बार ये भी कैजुअल हो गया है कि अरे घर से टेस्ट देना, वी विल मैनेज इट, वी डोंट हैव टू गो टू कॉलेज, एंड आई विल हेल्प, यू विल हेल्प, और मुझे फोन लगा के पूछ लेना या एक लैपटॉप पे डबल स्क्रीन शेयर कर लेंगे। सो हम लोग क्या मतलब ज्यादा देन पुटिंग एफर्ट्स ऑन सॉल्विंग, वी आर बिकमिंग वेरी इनोवेटिव इन हाउ वी श्योर कैन कम अप विथ सॉल्यूशंस। तो एक तो उस पे थोड़ा सा प्रकाश डालिए कि ऑनलाइन टेस्ट की जो सिक्योरिटी फीचर्स कैसे होते हैं, ताकि बच्चों की वो जो मिथ है, वो सोच है, वो प्लीज उसकी अगर वो कुछ कर सकते हैं तो वो भी बता दीजिए कि हाँ आप इस तरीके से कर सकते हैं। सर, तो एज एन टेक्नोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन हम हमेशा से चाहते हैं कि बच्चे डेफिनेटली कुछ ऐसी जैसे तो खुराफाती चीज कर दें, क्योंकि जब तक वो नहीं करेंगे तब तक बग क्रिएट नहीं होगा, और जब बग क्रिएट होता है तो जाके फिर उसको हम डीबग करते हैं एक्चुअली। तो आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि जो बग्स हैं वो आएंगे और वो बच्चों से ही आते हैं, और हमेशा हम बच्चों को अंडर एस्टिमेट कर देते हैं, लेकिन बच्चे को कभी अंडर एस्टिमेट हम करते नहीं है इन टेक्निकल डिस्टिंक्ट डोमेन। हम हमेशा बोलते हैं कि बच्चे होने भी स्मार्ट चाहिए, हैं भी स्मार्ट, और स्मार्टनेस हमेशा बट राइट वैल्यूज में आनी चाहिए। जिस तरीके से प्रॉक्टरिंग का नेचर है काफी सोफिस्टिकेटेड है सर, एंड हर कंपनी पे डिपेंड करता है कि वो कितने सिक्योरिटी ऑफ लेयर्स को इनेबल या डिसेबल करना चाहती है। हमारे थ्रू उनको कुछ करीबन 30 से 35 ऑप्शंस मिलेंगी, और अगर उन्होंने सब कुछ ही लाइव कर दिया तो वो तो बहुत ही एक एनवायरमेंट ऐसा क्रिएट हो जाता है जहाँ पे बच्चों को बहुत ही केयरफुल होना पड़ेगा। तो पहला फॉर एग्जाम्पल है कि जैसे वेबकैम जो है वो एक फोटो खींचता चला जाएगा हर 10 सेकेंड के अंदर, एंड ये जो टाइम लिमिट है आप बढ़ा भी सकते हैं कम भी कर सकते हैं। तो क्या मेरा वेबकैम फोटो खींच रहा है? हाँ खींच रहा है, 4 घंटे खींचेगा 5 घंटे भी खींच सकता है, और वो हर 10 सेकेंड खींच खींच के लास्ट में जाके 150 200 फ्रेम पकड़ा देगा कॉर्पोरेट को, और वो बताएगा कि देखो। और हमारी रिसर्च ये कहती है कि काफी बच्चे अपने वेबकैम के आगे सेलो टेप लगा देते हैं, हाथ रख देते हैं इस तरीके से, तो ये सब चीजों में बच्चे को बेसिकली डिसक्वालीफाई कर दिया जाता है। कोई जीरो टॉलरेंस होती है इसमें कि जहां पे बच्चे ने कुछ भी मैल प्रैक्टिस करी है वो बाहर चला जाएगा। दूसरा ये है कि एक बड़ा इंटरेस्टिंग फीचर है मशीन बाइंडिंग, जो कि हमने लेटली करा है। सेशन मशीन बाइंडिंग में क्या है कि जिस लैपटॉप पे मैं काम स्टार्ट करूंगा वही लैपटॉप पे मेरे को खत्म करना है। अब बच्चे बहुत स्मार्ट थे, बच्चे क्या करते थे, इंग्लिश लॉजिकल मैंने कर दिया, क्वांट मैंने अनु सर को दे दिया कि आप कर लीजिए क्योंकि आपका क्वांट अच्छा है, इसका इंग्लिश अच्छा था, उसका लॉजिकल अच्छा है। तो ये फाइंडिंग से नजर आया कि ये जो आईपी एड्रेस है वो घूम रहा है और जो मैक एड्रेस है वो भी घूम रहा है। तो अब मशीन बाइंडिंग का बेसिकली एक एल्गोरिथम सेट है, अगर मैं बाइंड कर दूंगा तो बच्चा जहां पे जिस भी पर्टिकुलर हार्डवेयर पे स्टार्ट करेगा वहीं पे उसको खत्म करना पड़ेगा, तो वो एक ही कैंडिडेट ले सकता है टेस्ट। तीसरा है कि कॉपी पेस्ट नहीं हो सकता, प्रिंट स्क्रीन नहीं हो सकता, स्प्लिट स्क्रीन आज बच्चे कर रहे थे, आधी स्क्रीन में गूगल चल रहा था और आधी स्क्रीन में टेस्ट चल रहा होता था, तो वो स्प्लिट स्क्रीन का वो भी डिसेबल कर दिया है, अब स्प्लिट स्क्रीन भी नहीं हो सकता है, और आईपी एड्रेस की मास्किंग हो सकती है। एक बहुत इंटरेस्टिंग फीचर जो स्पैरिंग माइंड से निकाल दिया है वो है कि लाइव कवरेज, अब आपका जो वेब कैमरा है वो सीसीटीवी कैमरा बन जाता है, जिस तरीके से अभी हम बैठे हुए हैं अभी तो हम बैठे हैं और आपका हम थोड़ी देर में ऐसे हो जाते हैं, बिल्कुल, तो अगर आप खड़े बच्चे को हैं ये बैठे दिख हैं रहा है, बच्चे को ये दिख रहा है कि मैं तो इतना ही दिख रहा हूँ भाई, भैया आप बगल में आ बिल्कुल जाओ, बगल भैया बगल में जैसे ही आते हैं, ये तो मैंने बहुत छोटा व्यू दिखाया है। आई थिंक योर इज अराउंड अराउंड क्लोज टू 180 डिग्रीज, दैट एंटायर यस कवरेज यस इज कैप्चर्ड। यस। इस तो पे सर थोड़ा बेसिकली सा आप जो कवरेज, डिटेल बताइए बच्चों को। बिल्कुल सो इसको फीचर को कहते हैं लाइव प्रॉक्टरिंग। ये बच्चे को कभी नजर नहीं आएगा कि ऑन है कि ऑफ है।
उस बच्चे को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि मेरा वेबकैम क्या कर रहा है, लेकिन ये पीछे से इनेबल्ड होता है। हाँ, स्टार्टिंग में टेस्ट स्टार्ट करने से पहले बच्चे को बोला जाता है कि परमिशन दो हमें। परमिशन दो तरह की बच्चे को देनी होती है, एक होती है वेबकैम की और दूसरी होती है माइक्रोफोन की। तो इसमें बच्चों को ये पता होना चाहिए कि माइक्रोफोन भी इनेबल्ड है। इसका मतलब ये है कि जो बच्चा बोल रहा है वो भी सिस्टम सुन लेगा, तो सिर्फ देख नहीं सकता बल्कि सुन भी सकता है। और इसमें एक फीचर हमने और ऐड कर दिया है कि जिस तरीके से मैं प्रॉक्टर हूँ या मैं इंजुबिलेटर हूँ या मैं इवेल्युएटर हूँ, कुछ भी आप कह लीजिए, मैं यहाँ से अगर देखूँ कि बच्चा चीटिंग कर रहा है, बच्चा मोबाइल पे बात कर रहा है या बच्चा बहुत बारी वॉशरूम होके आ रहा है, तो मैं टेस्ट स्क्रीन को रोक सकता हूँ, मैं उसको बंद कर सकता हूँ अपने एंड से रिमोटली। इसमें बच्चा कुछ भी नहीं बोल पाएगा और कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो हमें इस चीज से बड़ा ही केयरफुल, मतलब बेसिकली हमें एथिकली अपना टेस्ट देना है। हमें ये नहीं सोचना कि हम चीटिंग कैसे करें, हम किस तरीके से क्या यू नो तिकड़म लगाएं कि हमारा हम कॉपी पेस्ट कर पाए। इसके अंदर इवन ये भी काउंट होता है कि कितनी बारी आपने टॉगल मारा है, और ये कंपनी सेट कर सकती है। उसकी लिमिट 0 से होती है और वो 100 से भी ऊपर जा सकती है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने 0 करी है और अगर एक बारी भी मैंने अपनी स्क्रीन के बाहर गया तो टेस्ट उठ जाएगा, और अगर वो 100 है तो इसका मतलब मैं 100 बारी स्क्रीन से बाहर जा सकता हूँ, और यू नो 101 बारी जब मैं जाऊँगा तो वो मेरे को टेस्ट रोक देगा। दूसरा होता है कि पॉपअप। अब पॉपअप हर कंप्यूटर में होते हैं, हर लैपटॉप में होते हैं। हमें ये इंश्योर करना है कि हर टेस्ट से पहले मेरे पॉपअप डिसेबल्ड हो, क्योंकि पॉपअप जेन्युइनली चार्जिंग का भी आ सकता है, कोई सॉफ्टवेयर अपग्रेड का भी आ सकता है, कोई एंटीवायरस अपग्रेड का आ सकता है, या कोई पीछे व्हाट्सएप या फेसबुक चल रहा है उसका पॉपअप आ सकता है। तो हमें पॉपअप डिसेबल करने अगर हमें अपना टेस्ट को बचाना है। और इसमें भी कंपनी के पास प्रोविजन होता है कि उसने कितने पॉपअप्स की लिमिट डालनी है, 3 डालनी है, 5 डालनी है, 10 डालनी है, 1000 डालनी है, 100 डालनी है। यूजली कंपनी हर लेवल पे बहुत कम डालती है, चाहे वो टॉगल हो चाहे वो पॉपअप हो। तो बट बच्चे को एज एन यूजर इंटरफेस उसका यूआई में उसको कुछ समझ नहीं आएगा, क्योंकि उसको एक प्लेनली एक टेस्ट पेपर दिखेगा, उसको आंसर देने हैं, उसका वेबकैम इनेबल्ड है, उसका माइक्रोफोन इनेबल्ड है। इसमें एक चीज और ध्यान रखनी है, अगर बच्चा अपना परमिशन नहीं देगा तो टेस्ट भी स्टार्ट नहीं होगा। तो परमिशन तो देना पड़ेगा, तो जैसे ही वो परमिशन देगा वैसे टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, और आपके पीछे सारे देख रहे हैं आपको कि आप क्या कर रहे हैं और कितना क्या कुछ कर रहे हैं। और भी वो फीचर्स हैं इसमें सर, यू नो जो बेसिकली इनेबल किए जाते हैं टेस्ट की सिक्योरिटी के लिए, कि टेस्ट का क्वेश्चन बैंक लीक ना हो और बच्चे लोग चीटिंग वीटिंग ना कर पाए। बट ये एक जो मैंने आपको बताए हैं ये प्राइमरीली बहुत ही यू नो फ्रंट लाइन फीचर्स हैं जो हर कंपनी चाहती है इनेबल करना, एंड इसी तरीके से वर्चुअल असेसमेंट आज की डेट में हो रही है। और इनको समराइज करने में डेफिनेटली हमने फ्रॉडलेंट यूज और स्ट्रिक्टनेस की बात करी, बट इसके अलावा भी किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए, एक जनरल इनपुट्स, एक क्योंकि ऑनलाइन टेस्ट देंगे। मेरा ये भी देखना है कई बार आपके यहाँ पीछे से भैया निकल गए, 2 बार 3 बार निकल गए, बिकॉज मैंने देखे वो स्क्रीनशॉट्स आपके जब इंटरव्यूज होते हैं, बोलते ही ब्लैकलिस्टेड है, वो बोले नहीं सर मैं तो कुछ नहीं करता, पीछे भैया मेरे कुछ लेने के लिए 4 बार निकले, बोले सर इसका मूवमेंट बार बार हो जाता है एंड वी कैन नॉट कंसिडर। आई हैव स्पोकन टू एचआर, सो नाउ इन दिस टाइम इवन द प्लेसमेंट ऑफिसर्स विल नॉट हैव दैट अपॉर्चुनिटी टू स्पीक टू एचआर। तो सर इसकी एक इसकी मैं इंटरव्यूइंग करूंगा, इसकी टेक्नोलॉजी है सर, इसी का एक फीचर है, इसको कहते हैं मल्टी फेस डिटेक्शन। अगर वेब कैमरा को देख गया कि इतने सेकंड्स, अगर वो बहुत कम सेकंड्स होते हैं, ये पीछे कोई है, इसका मतलब मैल प्रैक्टिस है। हो सकता है वो पीछे से कोई आंसर देता हुआ जा रहा है या कुछ बोलता हुआ जा रहा है, तो कंपनी को इतना पास टाइम नहीं है कि वो इंट्रोस्पेक्शन करेगी या इन्वेस्टिगेशन करेगी। कंपनी के पास बहुत सारे बच्चे हैं और उन्होंने सीधा शॉर्टलिस्ट और हायर फायर करना है, तो इस तरीके से ये मल्टीपल बताना चाहूंगा कि जब भी आप टेस्ट दें आपकी टाइम लिमिट पे एक ऐसी जगह दें जहां आप अपना कोशिश करें कमरे को बंद करें, पेरेंट्स को या घर के लोगों को बता दें कि आप एक टेस्ट दे रहे हैं। मेरे पास आई रिमेम्बर कि कोई झाड़ू लगाता हुआ 2 बार गया, उसने बोला सर ये तो बाई थी, कोई भी हो वो मशीन को नहीं पता बाई थी कि ये तेरे को कोई आके तेरे को टीचर बता रहा है। सो इवन दैट शुड बी अवॉइडेड, यू कैन नॉट से कि सर ही वॉज माई ब्रदर, ही इज फ्रॉम आर्ट्स, ये इंजीनियरिंग का कैसे मुझे बताएगा, तो उसके शक्ल में थोड़ी ना दिखा ही इज फ्रॉम आर्ट्स, एंड इवन इफ ही इज गोइंग ही इज नॉट शोइंग द फेस ऑल्सो कि चुपचाप निकल जाता हूँ। प्लीज अवॉइड, टेक इट वेरी प्रोफेशनली दैट यू आर facing a person and giving a test. Avoid exactly. malpractices because I think more than 180 degree ka unko wo mil jata hai and they cover everything. Your mic is sure. very sensitive and they record the change in voices also. And sure. please do take care, aapka laptop pura charge ho,
लैपटॉप इंटरनेट आपका ऐसा हो कि ऐसा नहीं कि सुबह से आप बैठ के रिविजन कर रहे थे और जब टेस्ट का समय आया उसके डेटा खत्म हो गया। और फेस की लाइट पे सर आपने नहीं बोला, फेस की सर लाइट बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। कई बार को वो ये बोला जाता है कि इस बच्चे के सर दिख ही नहीं रहा था, ये तो बहुत डार्क था। तो इस चीज पे भी ध्यान रखिएगा कि फेस पे आपके लाइट प्रॉपर पड़े, कि आपके फीचर्स जब आप कैमरे में एक बार अपने आप को स्कैन करते हैं उसके बाद भी अवेलेबल हो, एकदम से लाइट वाइट बंद करके बिजली मत बचाइए। सर कुछ मैं और ऐड कर सकते हैं आप अगर मैंने कुछ छोड़ दिया हो बिल्कुल, तो? आई थिंक आपने बिल्कुल इम्पोर्टेंट बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर पॉइंट्स पे भी टच कर दिया है। एंड आई थिंक स्टूडेंट्स को इंश्योर करना पड़ेगा कि उनका इंफ्रास्ट्रक्चर प्लेस में है। बहुत बच्चे कंप्लेंट लेके आज के डेट में हमारे पास ये आ रहे हैं कि हमारे पास तो डेस्कटॉप पीसी है पर वेबकैम नहीं है। तो ये बहुत एक छोटा एक्सक्यूज है, बिकॉज ये 3 महीने पहले जब लॉकडाउन था तो कुछ शिप नहीं हो रहा था, लेकिन आज के डेट में एक दिन के अंदर क्या आधे दिन के अंदर भी एक वेबकैम इजिली 500 600 रुपए का या 400 रुपए का भी मिल जाता है और वो इजिली प्लग इन हो सकता है डेस्कटॉप पीसी से। तो कोई एक्सक्यूजेस का कोई भी स्कोप नहीं है। अब कॉर्पोरेट्स नहीं सोचेंगे कि आपके पास वेबकैम है या नहीं है। आई थिंक देखिए ये ये एक बहुत मजबूरी इम्पोर्टेंट। भी है, मतलब मैं डेफिनेटली समझूंगा, पीपल कम फ्रॉम डिफरेंट इकोनॉमिक बैकग्राउंड, वी सब वी थिंक ऑफ बिल्कुल, देम, बट आप एक दिन के लिए किसी से, आप एक दिन पहले और लैपटॉप मंगा के किसी से बोरो कर लीजिए। आप अपने कॉलेज को अप्रोच करिए कि सर आई डोंट हैव एनीथिंग, लाइक सम ऑफ द कॉलेजेस विथ डिस्टेंसिंग दे आर प्रोवाइडिंग लैब्स आल्सो विथ कैमरा, एंड यू कैन रीच आउट टू एलुमनाइज फ्रेंड्स इन द दे ऑल कम बैक। पेंडेमिक में कोई बैंगलोर में नहीं सर, इसमें बैठा, सब मैं यहाँ है। आपके कॉलेज की तारीफ करना चाहूंगा। मुझे याद है हमने स्वर टेस्ट करा था कम्युनिकेशन वाला, और आप लोगों ने जाके आउट ऑफ द वे हेडफोन्स अरेंज करे थे। एंड आई थिंक ये जेस्टर है जो कि बेसिकली अप्रिशिएट किया जाता है कॉर्पोरेट के स्टैंड पॉइंट से, कि किस तरीके से कितना कैंपस कितना यूनिवर्सिटी इन्वॉल्व रहता है। एंड आई थिंक मेनी थैंक्स टू पीपल लाइक यू एंड एलएनसीटी मैनेजमेंट, जो सोचता है कि किसी भी चीज को बेटर तरीके से कैसे किया जा सकता है। डेफिनेटली सर, सर दिस वेरी गुड क्वेश्चन। और बच्चे भी कई बार पूछते हैं कि सर मैं कोड लिख रहा हूँ, मुझे वो समझ में नहीं आया, तो मैं थोड़ा सा तो लिखूंगा अपनी कॉपी में, और जैसे ही मैंने मुंडी झुकाई तो आप तो बोलते चीटिंग करूंगा मैं। अब मैं करूँ क्या? अगर मुझे कुछ कोड लगाना है, मेरी आदत है, मैं तो पढ़ाई करता हूँ, लिखने का आपने मुझे दिया, अब मैं वहां कैसे उसको करूँ या कोई प्रॉब्लम सॉल्व करूँ? सर ये एक न्यू नॉर्मल पैरामीटर है, एंड ये फिर अगेन मैं कहूंगा कि ये मैं जेनरिकली इसको नहीं करूंगा। ये बहुत कॉर्पोरेट टू कॉर्पोरेट स्पेसिफिकली डिजाइंड है। कई कॉर्पोरेट्स कहते हैं कि ठीक है रफ शीट्स अलाउड है, और कई कॉर्पोरेट्स कहते हैं कि रफ शीट्स अलाउड नहीं है, और ये शायद इंस्ट्रक्शंस में लिखा होता है टेस्ट स्टार्ट करने से पहले। एंड आई थिंक जहां तक मुझे पता है तो बहुत कंपनीज अलाउ कर देती हैं कि आप अपनी व्हाइट शीट के ऊपर प्रैक्टिस या कुछ भी कर दीजिए, बट लास्ट में जाके प्रोविजन और होता है जो एस्पायरिंग माइंड्स के प्रॉक्टरिंग एनवायरनमेंट में भी होता है, कि आपने जो भी शीट पे काम करा है वो आप वेबकैम के आगे रख के फोटो खिंचवा लीजिए, सो दैट हमें लगे कि आपने जेन्युइनली काम करा है और आपने कुछ कॉपी पेस्ट नहीं करा हुआ। तो आपका जेन्युइनली काम करा हुआ जो शीट है उसको वेबकैम के आगे रखना है और वेबकैम उसका फोटो खींच लेगा, और आप फिर उसको अपलोड भी कर सकते हैं उस इंटरफेस में फॉर द रेफरेंस ऑफ दैट कॉर्पोरेट, अगर उसको बाद में देखने की रफ शीट में क्या काम हुआ हुआ है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे को सारी इंस्ट्रक्शंस पढ़ना। नेक्स्ट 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 ना कीजिए फटाफट जाके, बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंस्ट्रक्शंस पढ़ लीजिए और फिर अपना टेस्ट स्टार्ट कीजिए, बिकॉज हो सकता है इंस्ट्रक्शन में ऐसी एक दो लाइनें हो जिसको आप स्किप कर जाएं और उसकी वजह से आपको इनवैलिडेट कर दिया जाए या डिसक्वालीफाई कर दिया जाए। तो जैसे हम लोग बचपन में एक आंसर लिखते थे तो रफ वर्क भी कई बार टीचर चेक करता था कि रफ वर्क में इसने किया ही नहीं है तो इसको आंसर कैसे आ गया। तो अगर बिल्कुल वो कंपनी कह रही है तो आप अपनी कॉपी का वो पेन ले और वो उसको रफ शीट को लास्ट में, यू जस्ट हैव द बिल्कुल फोटोग्राफ, वो आप पर 10 सेकेंड रोक के रखिए, ही विल टेक द फोटोग्राफ, मल्टीपल फोटोग्राफ, एंड वो उस आंसर को, अगर आपने दो शीट यूज की तो दोनों की फोटो खींचे, दे विल जूम एंड चेक। बिल्कुल बिल्कुल सो एंड अनदर क्वेश्चन, सो वी कवर्ड ऑन टेस्ट, आई वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, एंड वी स्टूडेंट्स बहुत क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कोई बात नहीं इतनी सर, रात कोई दिक्कत को, आई थिंक दे बिकम एक्टिव इन द लेट इवनिंग्स। सो नहीं। ऑनलाइन टेस्ट कैसे होना है, इंटरनेट का ध्यान रखिए, अपने लैपटॉप को सही रखिए, और अगर आपका हार्डवेयर फेलियर किसी कारणों से हो जाता है बीच में तो आप इंटीमेट करिए अपने प्लेसमेंट डिपार्टमेंट को, सो दैट द टेस्ट कैन प्रॉब्ली रीस्टार्ट फ्रॉम अगेन। लाइटिंग, इंटरनेट, इन चीजों का ध्यान रखें, और पेंडेमिक को समझें, कंप्लेंट
आपकी जायज भी होगी, बट अगर सिचुएशन ऐसी है कि उसको भी अटेंड नहीं कर सकते हैं तो नो वन कैन हेल्प. समटाइम्स जैसे पलक इज आस्किंग कि अगर कोई बहुत डिजर्विंग कैंडिडेट है बट पुअर इंटरनेट कनेक्टिविटी के कारण, अगर कई बार सर इंटरनेट भी फ्लक्चुएट होता है तो एस्पायरिंग माइंड का टेस्ट कई बार अगर बंद हो गया, मैं टेस्ट दे रहा हूँ बंद हो गया, लाइट चली गई, मेरे पास लैपटॉप था डेस्कटॉप था, लैपटॉप नहीं था और लाइट चली गई या इंटरनेट एकदम से थोड़ी देर के लिए बंद हो गया, तो फिर क्या मेरा टाइमर चलेगा? बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है, वैसे बच्चों को जहां पता पे होता है, टेस्ट फिर भी आप एक क्लैरिटी दे दीजिए उनको. बिल्कुल सर, जहां पे टेस्ट रुकेगा वहीं से टेस्ट स्टार्ट होगा, जिस सेकंड पे रुकेगा उसी सेकंड से स्टार्ट होगा, जिस क्वेश्चन पे रुका था और वहीं से रिज्यूम होगा. रिज्यूम करने की बेसिकली जो ऑप्शन होती है वो या तो कॉलेज के हाथ में होती है, या वो एस्पायरिंग माइंड्स के हाथ में होती है, या वो कॉर्पोरेट के हाथ में होती है, और वो तीनों इंटरकनेक्टेड होते हैं. तो अगर केस जेन्युइन रहेगा तो वो टेस्ट बिल्कुल रिज्यूम हो सकता है, प्रोवाइडेड आप की जो आपका जो ऑब्जेक्शन आया है या जो प्रॉब्लम आई है वो जेन्युइनली वैलिडेटेड रहेगी हो, और आपके कॉलेज और आपके कॉर्पोरेट और आपके जो असेसमेंट पार्टनर हैं यू नो इन तीनों ने वैलिडेट करके बता दिया कि हाँ बिल्कुल ठीक था, हम इसको रिज्यूम कर सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. कोई भी वर्दी कैंडिडेट का अपॉर्चुनिटी नहीं जाता है, एंड एस्पायरिंग माइंड्स का लोगों के नीचे यही है कि यू नो एम्प्लॉयबिलिटी क्वांटिफाइड इक्वल अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल, तो इससे हम हटेंगे नहीं, और आई थिंक इक्वल अपॉर्चुनिटी सबके लिए मिलती है. डेफिनेटली, और आईटी में हर चीज मेजरेबल है. मैं आपको ये भी बताऊं, एस्पायरिंग माइंड और बहुत सारी एजेंसी ये भी देखती है कि इस आंसर को लाने में एटलीस्ट 10 सेकंड लगते हैं. द बेस्ट ऑफ द बेस्ट पर्सन ने इसको 10 सेकंड में सॉल्व किया है. अगर आप उसको 2 सेकंड में सॉल्व करते हैं वो भी रिपोर्टेड होता है, या आपको एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में उसको मिनिमम 50 सेकंड लग रहे हैं, तो आपने उठाया 5-10 सेकंड में उसको सॉल्व कर दिया. इतना लक फैक्टर काम नहीं करता कि आपको वो रटा रटा है सेम न्यूमेरिक के साथ सेम क्वेश्चन फंस गया. सो अगर वो रिपीटेड होता है तो दैट इज फ्लैग्ड, ये उसको फ्लैगिंग कहते हैं कि हम इस प्रोफाइल में बड़ा बड़ा कमाल का दिमाग है, इससे थोड़ा अलग से मिलना पड़ेगा. तो फिर आपके इंटरव्यू में वो क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं. प्लीज आप ये मत सोचिए कि आपने टेस्ट दे दिया तो आपकी कहानी खत्म हो गई. बच्चे लोग सर जाके गूगल पे एस्पायरिंग माइंड्स के प्रोप्राइटरी एल्गोरिथम के अंदर फीचर है, इसको कहते हैं एरर गेसिंग टेक्निक्स. तो एरर गेसिंग टेक्निक इन इटसेल्फ अपने में एक एल्गोरिथम है, जो बच्चे लोग इसके बारे में पढ़ सकते हैं, और ये बेसिकली इनक्यूबेटेड रहता है इवैल्यूएशन के टाइम पे और टेस्टिंग के टाइम पे, तो हम पता कर सकते हैं कि बच्चा कितना गेसिंग पावर पे चल रहा है. तो यस, आपका बिल्कुल सही है कि गेसिंग पावर होती है, इतनी मिनिमल नहीं होनी चाहिए जिसमें बेसिकली लगे कि ये फ्लू की है, गेस नहीं है. वेरी इंपॉर्टेंट, एंड मैं बस यही बताना चाहूंगा और हम इसको कंक्लूड करना चाहेंगे इन द इंटरेस्ट ऑफ टाइम ऑफ जसमीत एंड एवरीवन, कि आप जो टेस्ट दे रहे हैं वो बहुत ही हाईली सिक्योर्ड और प्रॉक्टर्ड टेस्ट है. उसमें किसी भी प्रकार का आप जो बेस्ट अटेम्प्ट दे सकते हैं वो करिए. अपनी टेक्नोलॉजी, अपना इंटरनेट, अपने कंप्यूटर, अपनी स्क्रीन सब रेडी रखिए. मल्टीपल टॉगलिंग मत करिए. अपना जो पॉपअप्स है उनको अलाउ करिए, कुछ बीच में कोई पॉपअप नहीं आना चाहिए. आप एक से ज़्यादा विंडोज मत खोलिए. कई बार बच्चा 2 विंडो खोल देता ब्राउज़र में, वो इश्यूज आते हैं. अपने ब्राउज़र जो भी मोज़िला और क्रोम दोनों को इंस्टॉल करिए और दोनों को अपडेटेड रखिए कि ये मेरा अपडेटेड वर्जन है. अपने कॉलेज के डिपार्टमेंट से बात करिए. कोई भी आईटी की प्रॉब्लम है लास्ट डे के लिए मत रखिए. आप जो लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स होते हैं, आई थिंक आप एटलीस्ट एस्पायरिंग माइंड के सारे प्रोसीजर्स को अपने लैपटॉप में इनबिल्ट रखिए, कि जो बेसिक होता है कि फायरवॉल शुड बी डिसेबल्ड, दी ब्राउजर शुड बी द लेटेस्ट ब्राउजर, पॉपअप शुड बी अलाउड. ये चीज़ों को अगर आपको प्रॉब्लम जा रही है अपने कॉलेज को प्लीज़ फ़ोन करिए. उनके यहाँ के लैब स्टाफ हैं, टेक्निकल सपोर्ट है, वो आपको गाइड करेंगे. स्क्रीन शेयरिंग इज अवेलेबल, शेयर विद देम, प्लीज़ आस्क ASK. आपको मैं एक और चीज़ सर आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, बातों बातों में निकली, कि ड्यूरिंग द प्रोसेस अगर किसी बच्चे को इशू आ रहा है, वो कई बार वो इस समय टेस्ट दे रहा है कि कॉलेज का कोई उसको अटेंड नहीं कर सकता, तो क्या आपके पास कोई चैट का तरीका या अपनी प्रॉब्लम को रजिस्टर करने का कोई ऑप्शन होता है? श्योर. सो सर, दो तरह की चैट्स इनेबल्ड रहती हैं इसके अंदर. एक होती है चैट बॉट्स,
जो कि बिल्कुल जिस तरीके से जोमेटो स्विगी पे ऑर्डर किया जाता है और वो आपको पूरा असिस्ट करते हैं आपके ऑर्डर कंप्लेंट्स तक। तो इस तरीके से तो एक चैटबॉट्स है जो कि एक टेक्निकली टेक्नोलॉजी ड्रिवन है, बट एक दूसरा हमने इंटरफेस बनाया हुआ है वो नेक्स्ट लेवल ऑफ चैटबॉट्स है। वो ये है कि जो हमारी एक रिसोर्स पावर है, हमारी जो एक स्ट्रेंथ है वो है हमारा ऑपरेशंस। तो जो हमारा ऑपरेशंस है वो बैठा रहता है और वो चैट्स को देखता भी रहता है, अगर उनको लगता है कि ये ऑटोमेटिकली टेक्निकली रिजोल्व नहीं हो पा रहा है तो वहां जाके हमारा जो ऑपरेशन टीम है वो इंटरवीन करके बच्चों से एक्चुअली में बात करता है चैट के थ्रू और प्रॉब्लम को रिजोल्व करता है। अगर वो भी लग रहा है कि वो भी नहीं होता है तो जो हमारा जो ऑपरेशन टीम है वो बच्चों को कॉल कर सकता है और कॉल करके उनका एनी डेस्क या टीम व्यूअर से स्क्रीन शेयर करके उसकी प्रॉब्लम को रिजोल्व कर सकता है। तो तीनों लेवल ऑफ इंट्रोस्पेक्शन है, पहला है ऑटोमेटेड, दूसरा है ऑटोमेटेड विद ह्यूमन इंटरवेंशन एंड तीसरा है ऑटोमेटेड ह्यूमन इंटरवेंशन विद कॉल सपोर्ट। तो ये तीनों चीजें एस्पायरिंग माइंड्स की ऑपरेशन स्ट्रेंथ है, बिकॉज एस्पायरिंग माइंड्स की ऑपरेशन स्ट्रेंथ काफी बड़ी है, तो इसको हम लीवरेज करते हैं बच्चे के सेटिस्फेक्शन लेवल के लिए। डेफिनेटली जसमीत जी, जिसके पहले एम्प्लॉय आप होंगे, दैट कंपनी वुड नॉट हैव लेफ्ट एनी स्टोन अनटर्न्ड। द टाइप ऑफ पॉसिबिलिटी एक्सप्लोरेशन एंड कमिटमेंट एंड पैशन यू कैरी। आई विल जस्ट टेक टू क्वेश्चंस। एक ये ज्योति प्रसाद जी, आपका ये जो क्वेश्चन है सुडोकू डायग्रामेटिक रीजनिंग गेमिंग एप्टीट्यूड बिल्कुल आएगा, आप इसकी तैयारी करिए। और इस प्रकार के पैटर्न्स कंपनीज इस बार बहुत सारे चेंजेस कर रही हैं, सारी कंपनीज कर रही हैं, दे विल बी सरप्राइजेस। सो एंड दो सरप्राइजेस आर बेस्ड ऑन वॉट एवर वो काफी टेस्टिंग करके कर रहे हैं, तो इसके लिए बहुत ज्यादा चिंता मत करिए। हो सकता है आप एक टेस्ट दें, जैसे पैसेज की जगह आपको एक वीडियो आ गया, जैसे जसमीत जी ने बताया, आपने वीडियो देख के फिर आपको आंसर लिखना है, तो वो कोई नई चीज नहीं होगी। एक बस छोटा सा क्वेश्चन इन द इंटरेस्ट ऑफ नॉन आईटी स्टूडेंट्स, कि कोडिंग को लेके आजकल CSIT के भी कुछ बच्चे और नॉन CSIT स्टूडेंट्स ऑल्सो दे टाइम्स फबल की पता नहीं वो ऑटोमेटा टेस्ट या फिक्स्ड ऑटोमेटा डायनेमिक जो भी है मेरे से नहीं बनेगा, मेरा टेस्ट केस नहीं निकलेगा, मैं क्या करूं, उसको कैसे अटेम्प्ट करूं, या जैसा आपने बताया उस पर थोड़ा सा और आप समय दीजिए एंड देन वी विल बिल्कुल फाइनली हैव योर कंक्लूडिंग रिमार्क्स, कि अगर बिल्कुल बच्चा कैसे अटेम्प्ट करे वो आईटी के क्वेश्चंस को। बिल्कुल सर, नॉन आईटी के लेवल पे मैं ये कहूंगा कि आप मेरा एग्जांपल ले लीजिए। जब मैं पढ़ रहा होता था तो मेरे को डेटा स्ट्रक्चर्स बहुत अच्छा लगता था, बट समहाउ मुझे कोडिंग नहीं अच्छी लगती थी। मतलब मेरे को डेटा स्ट्रक्चर्स का कॉन्सेप्ट भी काफी लेट समझ आया जब मेरी किसी फ्रेंड ने मेरे को अच्छे से समझाया। एंड जो मेरी एक अप्रोच रहती थी लेटली, जब मेरे को समझ आया डेटा स्ट्रक्चर, मेरा इंटरेस्ट बना कोडिंग की तरफ, तो मेरे को समझ आया कि मैं बहुत ज्यादा सिंटेक्स लेवल पे अपने आप को एम्फेसाइज कर रहा था। मैं बहुत ज्यादा उस कोडिंग के बिहेवियर को समझने की कोशिश कर रहा था कि ये लोग सी एन और सी आउट कैसे लिखते हैं और उसके नीचे कैसे उसका पैटर्न बनता है। बट मेरे किसी बहुत अच्छे फ्रेंड ने बोला कि आप एक प्रॉब्लम समझ लो पहले और उसको एक सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज में उसका सोल्यूशन लिख लीजिए, उसको एक एल्गोरिथम या फ्लो चार्ट में लिख लीजिए, आपकी आधी प्रॉब्लम वही सॉल्व हो जाएगी, बाकी रह गया सिंटेक्स लगाना, वो तो बाद में आप सीख ही जाओगे। तो जो एक बच्चों का आई थिंक जो एक डर है, मैं इसको डर ही कहूंगा, जो एक फोबिया है कि मैं नहीं कर पाऊंगा, तो आई थिंक अगर मैं ये पूछूं कि दिल्ली से भोपाल कैसे आना है तो उसके बहुत तरीके होते हैं, मैं ट्रेन से, फ्लाइट से, रोड से कैसे भी आ सकता हूँ, बट क्या मैं एक अच्छा तरीका निकाल सकता हूँ? अगर मैंने वो अच्छा तरीका पेपर पे लिख लिया तो उसके बाद मुझे बस कुछ और नहीं करना, मुझे बस कुछ इक्वल टू ग्रेटर देन और सेमी कॉलन लगाने हैं और उसके बाद मुझे उस कोडिंग को रन कर देना है। तो मेरे को बस समझ आना चाहिए, मेरी वैल्यू समझ आनी चाहिए मेरे को, कि मैं किस तरीके से कौन सी वैल्यू कहाँ लगा रहा हूँ, मैं किस तरीके से अपना ट्रैवल डिस्टेंस कर रहा हूँ, मैं कहाँ रुकूंगा, मैंने कहाँ चाय पीनी है, मैं कितनी देर रुकूंगा, फिर उसके आगे मैं कौन सा शॉर्टकट लूंगा। तो अगर मेरे को एक प्रॉब्लम सॉल्व करने आ गई, मैंने एक एल्गोरिथम लिख दिया, मैंने एक फ्लो चार्ट लिख दिया, उसके बाद कोडिंग में एक्चुअली कुछ बचा नहीं है, फिर कोडिंग में फिर सिंटेक्स बचा है। तो आई थिंक इस प्रॉब्लम को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड नॉन आईटी ब्रांच, आई थिंक आईटी ब्रांच से हेल्प ले सकती है। आईटी ब्रांच के बहुत ऐसे बच्चे होते हैं जो काफी नेक्स्ट लेवल पे पहुंच गए होते हैं, एंड आई थिंक आप अपने मेंटर्स बना लीजिए नॉन आईटी को। आई थिंक आईटी को मेंटर बनाना चाहिए और एक तरीके से आपको हेल्प लेनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि टीचर से मैं पूछूंगा तो मेरे को डांट पड़ जाएगी या टीचर बुरा मान जाएगी, तो ऐसा कोई टीचर है नहीं वैसे जो बुरा मान जाता है, उसको उल्टा अच्छा लगता है। बट डेफिनेटली मैं कहूंगा कि एज एन फ्रेंड्स भी आप नॉन आईटी टू आईटी से आप हेल्प ले सकते हैं, बट कोडिंग करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ये एक मिथ है बहुत बड़ी कि अरे मैकेनिकल सिविल वाला कोडिंग कैसे करेगा। तो आज की डेट में बहुत ऐसे कोडर्स हैं जो व्हाइट हैट जूनियर में जाके, इंजीनियरिंग वाले बच्चे जो व्हाइट हैट जूनियर से जाके कोर्सेज सीख रहे हैं,
और वो सारे बच्चे हमारे मैकेनिकल सिविल इलेक्ट्रिकल के भी पाए जाते हैं उसके अंदर। तो बेसिकली वो एक पैशन होना चाहिए एक तो, एंड सेकेंडली आई थिंक या एक विलिंगनेस होनी चाहिए। विलिंगनेस है तो फिर आई थिंक देयर इज नो प्रॉब्लम। Very true, and so we are at the end of our session. So before we come up with the surprise element, but we would like you to finally conclude बच्चों को कि जब टेस्ट दे, अब वो कहते हैं ना वर्ल्ड कप खेलने निकल रहे हैं, तो फाइनल कोच की क्या एडवाइस होनी चाहिए कि वो कैसे टेस्ट दें, पैनिक नहीं करें, आपका ओवरऑल इंग्लिश मैथ्स रीजनिंग को इस तरह से अटेम्प्ट करो, एक एस्पायरिंग माइंड के टेस्ट को डिजाइन करने वाले अगर अपने स्टूडेंट्स को कुछ एडवाइस देना चाहें तो आपका फाइनल कमेंट्स क्या होगा जसमीत? श्योर सर, आई थिंक एक मतलब एक लाइन है, पेशेंस इज द वर्च्यू ऑफ सक्सेस। तो एक तो पहले धैर्य रखिए, पेशेंस रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ओवर इन्फ्लेटेड, ओवर हाइप्ड है चीजें कि ये हो गया वो हो गया, ज्यादा नर्वस ज्यादा पैनिक मत करो। प्रैक्टिस आई थिंक इज द की एलिमेंट ओवर हियर। एंड गूगल जैसा हमारे पास एक सर्च इंजन है, और गूगल जैसे बहुत सर्च इंजन है, अगर आप सर्च करोगे, सिर्फ गूगल ही नहीं है, इतने सारे सर्च इंजन में इतना सारा डेटा और ओपन सोर्स प्रैक्टिस क्वेश्चंस पड़े हैं कि आप कोई भी एक फाइनल मैच खेलने से पहले आप बहुत सारे डमी मैचेस खेल सकते हैं। आप नेट्स, जैसे हम कहते हैं, नेट्स में जाके प्रैक्टिस कर लीजिए। तो आपको ये देखना है कि आप कवर ड्राइव अच्छा मार रहे हैं, सिक्सर अच्छा मार रहे हैं, आपको हर तरीके का क्वेश्चन आना आंसर चाहिए। और आई थिंक ये प्रैक्टिस से ही आएगा, चाहे वो क्रिकेट हो, चाहे वो एप्टीट्यूड टेस्ट हो। बट मुझे एक जो चीज बड़ी लॉजिकली समझ आती है वो ये आती है कि अगर आपने जिंदगी में प्रैक्टिस अच्छी करी है तो सोल्यूशन तो निकल ही जाएगा। तो आई थिंक टाइम मैनेजमेंट, प्रैक्टिस, विलिंगनेस, पैशन और एक ऑनेस्टी के साथ एक जो एक एफर्ट है वो प्लीज डाल दीजिए। बिकॉज हमारी कुछ बात हुई थी कॉर्पोरेट से अनुजी, तो हमारी बहुत ही कैजुअल बात हुई थी, और स्पेशली मेरी कुछ बात हुई थी, तो कॉर्पोरेट्स ने पूछा मेरे से कि जसमीत जी, हम रिज्यूमे में ये देखना चाहते हैं कि बच्चों ने पिछले 4 महीने में करा क्या है। वो रिज्यूमे वैसे का वैसे ही है कि बच्चे ने जाके कुछ स्किलिंग अपस्किलिंग करी है, क्योंकि बच्चे तो कह रहे हैं कि क्लासेस नहीं चल रही हैं, हमारे पास टाइम तो बहुत है बच्चों के पास, ट्रैवल टाइम बच गया, मस्ती का टाइम बच गया, खाने पीने का टाइम बच गया। तो एक्चुअली कॉर्पोरेट्स की मूवी एक जाने का विलिंगनेस टाइम है, बच गया। कॉर्पोरेट्स की एक विलिंगनेस है सर कि बच्चों का कुछ सर्टिफिकेट नजर आए, अपग्रेड से करा हुआ है या स्किल ट्री से करा हुआ है या जो भी है, ओडासिटी से करा हुआ है, कोर्सेरा से करा हुआ है, कुछ ना कुछ उन्होंने बियॉन्ड द एकेडमिक्स करा है, जो एक अचीवमेंट लेवल पे एक बड़ी बात है। तो आई थिंक बच्चों के लिए मुझे ये बोलना है कि जो फाइनल प्लेसमेंट्स में जा रहे हैं और जो स्पेशली थर्ड ईयर, सेकेंड ईयर और फर्स्ट ईयर में है, उनको कुछ ना कुछ इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से अपने आप को अपस्किलिंग, अपने पैशन लेवल को देखते हुए कर लेना चाहिए। सो दैट आप जस्टिफाई कर पाओ कि आपने 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने में इन चीजों को अपने लेवल पे स्किल्स में ऐड करा। साहिल शर्मा बोल रहे हैं कि जसमीत सर को एक बार और बुलाइए, एक बार और उनको रात का डिनर। वैसे भी सर अब जन्माष्टमी का आप जन्म करके ही भोजन करें, तो सो साहिल डेफिनेटली वी विल ट्राई टू ब्रिंग जसमीत अगेन, श्योर, बट थैंक यू सो मच जसमीत, आई रियली माय प्लेजर। एडमायर यू फॉर द कमिटमेंट यू ब्रिंग इन। आई यू वट आई थिंक यू ड्रोव फॉर अराउंड 1.5 आवर एंड यू जस्ट रीच योर होम। आई कॉल, आपने नहीं बोला नहीं कोई बस यार दो दिक्कत, मिनट लैपटॉप स्टार्ट करके एंड लेट मी स्टार्ट। सो दैट श्योर शोज दैट एट एनी पेस ऑफ टाइम आप भले एक यू आर एट द एबीपी लेवल, बट योर कमिटमेंट टू योर वर्क, योर कमिटमेंट टू योर कॉज एंड टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट। इट वॉज थैंक रियली यू, श्योर क्वाइट अ फास्ट फॉर यू टू ड्राइव, एंड आई डोंट वॉन्ट टू मिस दिस सेशन, एंड वी रिकैप्चुलेटेड एंड intentionally put it in late evening so that we can have a settled discussion. I really thank you for this, and it has been a great session. Also, viewers, during the career पाठशाला जब ये design हो रही थी, I actually the one thought came into my mind कि what जो students career पाठशाला के जो enroll हो रहे हैं, उनको क्या take away हम दे सकते हैं? तो जब take away की बात आती है, तो डेफिनेटली प्लेसमेंट्स का एक टेक अवे हम जो हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं उनको देने की कोशिश करेंगे, मगर उसके अलावा भी हम क्या एक टेक अवे दे सकते हैं? तो मुझे ऐसे लोग को ही दिखे जो ट्रस्टेड हो सकते हैं। सो देयर वाज ओनली वन पर्सन आई कॉल्ड अप हु वाज जसमीत, एंड यू वुड बी हैप्पी टू नो दैट नाउ एस्पायरिंग माइंड इज नॉट ओनली टेकिंग इंडिया इज वन ऑफ द मार्केट, बट दे आर ग्लोबल, दे आर इन टू असेसमेंट्स ऑफ इन मेनी कंट्रीज एंड दे हैव ग्रोन इन अ बिग वे। एंड उसके बाद आई आई स्पोक टू जसमीत, एंड वी ऑल नो दैट
Aspirement also provides a model where they test students, or it's a paid model. कुछ 400-500 रुपए प्लस टैक्सेस वगैरह लगता है एक बच्चे का असेसमेंट कराने के लिए, बिकॉज दैट इज द कॉस्ट. अगर वो कॉस्ट नहीं लेंगे तो कॉपी पेस्टेड क्वेश्चंस होंगे, बट एवर दे गिव अ गुड रिपोर्ट आउट ऑफ इट. सो आई सेड जसमीत, कैन यू हेल्प मी वन थिंग, कि कह रहे पाठशाला है, हम लोग ऐसा ऐसा कर रहे हैं, एक बार बच्चों का एक फ्री, फिर मैंने इनसे कुछ मांगा और वो आज देने के लिए आए हैं. क्या देने आए हैं आप ही बताइए, मैं उस बात को, मैं मेरा बोलना सूरज को दिया दिखाना होगा. तो आप, मैंने इनसे कुछ मांगा और इन्होंने आज he told me कि it's done. Sure. So I think ever in the history a first time हो रहा है, पहली बात तो. And secondly, अनुज सर ने request करी है और हम it is very probably very difficult to turn down अनुज सर request. उसके लिए चाहे कुछ भी करना पड़े वो हाँ में convert होना चाहिए. And secondly, CII के chapter के level पे we thought that this is also a good initiative because बच्चों का benefit was the first priority when we were discussing कि बच्चों का benefit कैसे होगा through this particular platform. And you know, and aspiring minds का भी एक agenda यही रहता है कि definitely career पाठशाला के लिए, CII के लिए, university के लिए, college के लिए, social community के लिए हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि you know basically कैसे रहेगा. तो I think in all that consideration, बहुत discussions लगी इसके लिए, बहुत convincing लगी है. And अनुज सर जी को मैंने बहुत परेशान करा इसके लिए, बहुत टाइम लगा दिया मैंने, बट इवेंचुअली आई थिंक स्टूडेंट्स के बेनिफिट के लिए हुआ है. जो भी हुआ है, हमने सोचा ये है कि जो फाइनल ईयर के कैंडिडेट्स हैं, जो भी रजिस्टर करेंगे, उनको करियर पाठशाला के माध्यम से, CII करियर पाठशाला के माध्यम से एक टेस्ट फ्री में दिया जाएगा. एंड इसके लिए एस्पायरिंग माइंड्स चार्ज नहीं करेगा, राइट. एंड ये सिर्फ रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स के लिए है. एंड ये फर्स्ट चैप्टर जो हमने अपने लाइफ में पूरे हिस्ट्री में कर रहे हैं, आई थिंक ये एक हमने एक इनिशिएटिव लिया है. और आई थिंक हम चाहते हैं कि बच्चे अब रजिस्टर करें और इसका फायदा उठाएं एंड अपना असेसमेंट भी करें, अपना एनालिसिस भी चेक करें, अपना रिजल्ट्स भी देखें. एंड डेफिनेटली आई वुड लाइक टू थैंक्स CII एंड अनुज सर, जिन्होंने सोचा कि ये पॉसिबल हो सकता है कि नहीं हो सकता, बिकॉज यही नहीं सोचते तो शायद हम ये सी ना करते. तो आई थिंक इनकी सोच अच्छी है और सोच के यू नो पॉइंट ऑफ व्यू से आई थिंक ये कंक्लूजन आज ड्रॉ हुआ है कि ये चीज हम दे रहे हैं. सो थैंक यू सो मच. एंड व्यूअर्स, वी आर हैप्पी दैट दिस समथिंग इज कमिंग डायरेक्टली फ्रॉम जसमीत. एंड ट्रस्ट मी, आई एम वेरी रूड पर्सन, तो कई बार जसमीत जी को पता है यार, इसको मैं फोन लगा के मना कर ही नहीं सकता. ये उस सुनेगा ही नहीं. So at times being rude works. So thank you so much, Jasmeet. But I respect you and I respect the founders of Aspiring Mind and the way they have helped, they have supported this cause. देखिए कोविड में हर कोई परेशान है. आज आपके पेरेंट्स, आपके घर में हर जगह एक निराशा है, एक अनसर्टेनिटी है. आने वाला समय आपके प्लेसमेंट्स में, आप जैसे ही फ्लाइंग कलर से निकलेंगे, एक नई उम्मीद, एक नया उत्साह आपके घर में देगा. कोविड टाइम्स में कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो ऐसे कॉलेजेस में पढ़ते हैं जहाँ एस्पायरिंग माइंड का टेस्ट उनको अवेलेबल होता है, कुछ के पास नहीं होता है. इन सच सर्कमस्टांसेस एस्पायरिंग माइंड हैज कम अप विथ हिज हार्ट ओपन टू सपोर्ट दिस कंट्री, टू सपोर्ट द यूथ ऑफ दिस कंट्री, टू सपोर्ट द विजन ऑफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदी जी, कि हम लोगों को आत्मनिर्भर बनाएं, हम इंडिया के यूथ को डिजिटली एम्पावर करें. इंडिया का यूथ डिजिटली एम्पावर होगा तो इंडिया एक डिजिटल सुपर पावर बनेगा. आने वाला समय हर चीज में आईटी होगा. इन सारी चीजों को देखते हुए ये जो इन्होंने जो इनकी तरफ से अनाउंसमेंट किया है इज वेरी वेरी मच बेनिफिशियल फॉर द स्टूडेंट्स. एंड देयर आर 17,000 स्टूडेंट्स, जस्ट मल्टीप्लाई विद 500, the amount is coming close to 80 lakhs. It is close to 1 crore rupees of announcement this gentleman has done, जिसने भी खाना भी नहीं खाया है. तो just imagine the amount of happiness, pleasure, and we really appreciate organizations like Aspiring Minds, who are based, who are actually make in India, who are the pride of India, and
ट्रस्ट मी, जितना बिजनेस इंडिया में कर रहे हैं उससे ज्यादा वो चाइना में कर रहे हैं, फिलीपींस में कर रहे हैं, मिडिल ईस्ट में कर रहे हैं, यूरोपियन कंट्रीज में कर रहे हैं. एंड वी रियली एडमायर यू सर फॉर द सपोर्ट. एंड दिस हैज बीन ऑल वर्कड आउट बाय ओनली वन पर्सन हु इज जसमीत. तो इट्स नॉट अबाउट फाइट, इट्स टेलिंग विद द मैनेजमेंट, इट हैज टू बी पोर्टेड, देयर इज देयर हैज टू बी अ प्रोविजन, किस तरह का हमने इनको दिया तो बाकी जगह भी देना पड़ेगा. तो ये बहुत अच्छा एक कंक्लूडिंग वे है. डेफिनेटली आपके लिए बहुत छोटा सा चीज होगा एक टेस्ट को देना, बट फ्रॉम कंपनीज पॉइंट ऑफ व्यू इट्स अ बिग थिंग. एंड वी रियली थैंक यू जसमीत, इट्स वी हैव नो वर्ड्स टू कि आपने जो हमको ये सपोर्ट दिया फॉर द यूथ, उनको उनके इस कोविड टाइम में it definitely काम आएगा. एंड दिस सेशन वॉज वेरी ऑसम, वी रियली एंजॉयड. और अब नींद तो आएगी नहीं ना हमको ना आपको. एंड इस सेशन को फिर से पलट के एक बार देखेंगे, इट इज विल बी अवेलेबल लाइव. एंड बहुत बहुत धन्यवाद एंड थैंक यू फॉर बींग देयर एंड एट सच लेट नाइट. अ ह्यूज रिस्पेक्ट फॉर एस्पायरिंग माइंड एंड टू यू. थैंक यू सो मच फॉर बींग. थैंक यू सर. थैंक यू. थैंक्स अ लॉट. थैंक्स अ लॉट एवरीवन.